Yes, Nancy madam start. Namaskar and good afternoon to all. Today we are here on this digital platform to participate in the third day of the 7-day e-workshop on entrepreneurial skill development and career opportunities in biological sciences, organized from 24th June to 30th June by Zoology and Biotechnology Department of Government Girls PG College, Ujjain, Madhya Pradesh, and supported by the Internal Quality Assurance Cell of the college. Our today's topic of workshop is vermicomposting. Myself, Dr. Nancy Chauhan, Professor of Economics, and it is my deep privilege to welcome you all. First of all, I welcome and convey my sincere gratitude to both our eminent guest speakers, Dr. Sanjay Kanoje and Dr. Komal Singh Keram, who are going to enrich us with their knowledge. I heartily welcome the patron and chairperson of this workshop, our respected principal, Dr. Anita Manchandia Madam, who always supports us and gives her guidance in every initiative. I also wholeheartedly welcome staff members and all the participants who have joined this workshop. भारत एक युवा राष्ट्र के रूप में जाना जाता है क्योंकि यहाँ युवाओं की संख्या काफी अधिक है, लेकिन बढ़ रही युवा जनसंख्या को रोजगार के अवसर नहीं मिल रहे, इसलिए एंटरप्रेन्योरियल स्किल या उद्यमिता कौशल विकास अत्यंत आवश्यक है ताकि युवा शक्ति नए रोजगार स्किल को सीखकर जानकर अपने लिए स्वरोजगार की स्थापना कर सके ताकि वह अपनी और देश की उन्नति सुनिश्चित कर सके। इसी मकसद को ध्यान में रखकर भारत में स्टार्टअप इंडिया, स्टैंडअप इंडिया जैसे कैंपेन को शुरू किया गया। यह 7 दिवसीय वर्कशॉप इसी दिशा में एक प्रयास है और आशा है कि इससे प्रेरित होकर भविष्य में कई सहभागी अपना स्वरोजगार शुरू कर पाएंगे। नाउ आई इनवाइट डॉक्टर लीना लखानी मैडम, प्रोफेसर एंड हेड Zoology and Biotechnology Department and convener of this e-workshop for today's theme introduction. Thanks, Nancy ma'am. Good noon to everyone. Today is third day of 7-day e-workshop on entrepreneurial skill development and career opportunities in biological sciences. Being convener of this workshop, once again, I welcome you all. In continuance of self-employment oriented activities, which can be provide employment today, we are going to discuss on the subject vermicomposting. Sustainable agriculture means the production of food from plants or animals using different agricultural that protect communities, the environment and animal welfare. The extensive use of chemical pesticides and fertilizers for boosting up crop yields may have resulted in गुड इवनिंग, प्लीज अपना माइक अनम्यूट कर लें, किसी का माइक यदि चालू है तो प्लीज उसको म्यूट कर लीजिए, इको हो रहा है। द एक्सटेंसिव यूज ऑफ केमिकल पेस्टिसाइड्स एंड फर्टिलाइजर्स ऑफ क्रॉप इल्स मे हैव रिजल्टेड इन गुड इल्स एंड प्रोडक्टिविटी, बट इट इज कॉज्ड द एफिशिएंसी ऑफ द सॉइल to deteriorate throughout the world day by day. This modern agriculture practice has caused a steep fall in the biodiversity. Earthworms are one of the most important soil animals. They have the capability in the fertility of the soil and therefore play a key role in sustainability. They are functionally very important and useful
for the management of biodiversity and ecosystem services. Earthworms maintain the physicochemical properties of the soil by converting biodegradable materials and organic wastes into nutrient-rich products. Emerging from there to deposit the fecal matter, that is known as vermicost, on the soil surface. Earthworms stimulate microbial activity, and the mutual action of earthworms and microbes brings for faster decomposition action. There, they increase soil organic matter dynamics, nutrient cycles, promote plant growth, and reduce some soil-borne disease. Earthworm burrows act as for plant growth and has pathways for root elongation. It makes the soil porous, increasing the water infiltration rate and reducing soil erosion. Some studies even report that earthworms release certain metabolites such as vitamin B and vitamin D into the soil, which are good for growth of plants. Various studies also report that are able to convert barren land into fertile land and increase the agricultural output. Vermiculture means artificial rearing or cultivation of earthworms, and the technology is the scientific process of using them for the betterment of human beings. Basic needs for vermiculture include bedding, moisture, vermicompost, and vermiwash produced from various organic material waste with the help of different earthworm species play an important role in organic agricultural systems, that is sustainable, eco-friendly farming, nutrient availability, pest protection, soil fertility improvement. This vermicast acts as a buffer. It is high nitrogen and potassium contents, which is easily available for the plant. The presence of humic acids and plant growth hormones in vermicast can increase crop yields in both natural and managed ecosystems. It also improves the nutritional quality of crops by increasing sugar, oil, and protein compounds. Therefore, vermiculture is not only of economic importance, but is important role to play in integrated rural and semi-urban development program by increasing income and self-employment opportunities for village youths and women folk to make them financially independent. यहाँ मैं थोड़ा सा आप लोगों से, सभी पार्टिसिपेंट से ये निवेदन करना चाहती हूँ कि आज का जो टॉपिक है बोस्टिंग और वर्मी कंपोस्टिंग से संबंधित, आज हमारे साथ है दो विषय वैज्ञानिक, इनमें से डॉक्टर संजय कन्नौजे ने इस क्षेत्र में बहुत उत्कृष्ट कार्य किया है और उनके इस उत्कृष्ट कार्यों की वजह से छत्तीसगढ़ सरकार ने उन्हें कई बार पुरस्कृत भी किया है। और दूसरे जो विषय विशेषज्ञ हैं वो हैं हमारे साथ डॉक्टर कोमल सिंह जी, जो सॉइल एनालिस्ट हैं। आप दोनों वर्मी कंपोस्टिंग के बारे में डिटेल में हमें जानकारी देंगे, लेकिन प्रेजेंटेशन शुरू हो विषय विशेषज्ञों के द्वारा, मैं आप लोगों से कुछ निवेदन करना चाहती हूँ। मैंने आज टॉपिक को तो
कम बताया क्योंकि विषय विशेषज्ञ हमारे साथ हैं, लेकिन मैंने अर्थफॉर्म्स के महत्व को आप लोगों के सामने रखा और मैं ये बताना चाहती हूँ कि आज जो मॉडर्न टेक्नोलॉजी हर फार्मर अपने फार्म हाउस में अपने खेतों में यूज़ कर रहा है, ऐसे निश्चित ही प्रोडक्शन तो ज़्यादा है, लेकिन जो सॉइल फर्टिलिटी है वो कम होती जा रही है। और जब इन इंसेक्टिसाइड्स को, पेस्टिसाइड्स को, वीडिसाइड्स को हम एग्रीकल्चरल लैंड पर इस्तेमाल करते हैं अच्छे क्रॉप प्रोडक्शन के लिए, तो ये जो पेस्टिसाइड्स हैं ये सब बह करके ज़मीन के अंदर जाते हैं, और ये ज़मीन के अंदर जब जाते हैं तो वहाँ पर न सिर्फ जिसे कि फ्रेंड ऑफ फार्मर्स कहा जाता है वो रहते हैं, जैसा कि मैंने अभी आप लोगों को बताया कि अर्थवर्म माइक्रोब्स के साथ में मिलकर के और जो ऑर्गेनिक मैटर है उसका जो डिकम्पोजिशन होता है बहुत तेज़ी से करता है। यानी हम जो सॉइल के अंदर इम्पॉर्टेंट बेनिफिशियल एनिमल्स से उनको इन पेस्टिसाइड्स को उपयोग में लेकर के ख़त्म कर रहे हैं। यही नहीं, ये पेस्टिसाइड्स रेनी सीजन में जब बारिश होती है तो उस मिट्टी से बह करके, उस एग्रीकल्चरल लैंड से बह करके जो हमारी वाटर बॉडीज हैं उनके अंदर चले जाते हैं। जब वाटर बॉडीज के अंदर जाते हैं तो वहाँ पर एक्वेटिक इकोसिस्टम है, तो सबसे पहले इन पेस्टिसाइड्स ने प्रभावित किया सॉइल इकोसिस्टम को, उसके बाद में इसने आकर के प्रभावित किया एक्वेटिक इकोसिस्टम को, क्योंकि वहाँ पर जो एक्वेटिक एनिमल्स हैं वो भी प्रभावित होते हैं, और दोनों जगह इकोसिस्टम को इस्टेब्लिश करने के लिए एक फूड चेन है, तो ये जो फूड चेन है ये कहीं ना कहीं प्रभावित हो रही है। आप लोगों ने पर में न्यूज आती रहती है, आप लोगों ने पढ़ा होगा, स्पेशली पेटलावत का मुझे आज भी याद है कि वहां पर खूब सारे मोर अचानक नृत्य हो गए, और जब उनके विसरा का इन्वेस्टिगेशन किया गया तो पाया गया कि उनके इंटेस्टाइन में पेस्टिसाइड्स थे और उन पेस्टिसाइड्स की वजह से वो खत्म हो गए। यही नहीं, जो एक्वेटिक एनिमल्स हैं उनके एग्स पर, जो बर्ड्स हैं जो उनके एग्स पर भी ये पेस्टिसाइड्स बहुत प्रभाव डालते हैं। जो बर्ड्स हैं उनका जो शेल होता है उसको ये कमज़ोर कर देते हैं, और हम जानते हैं कि जो बर्ड्स हैं, चूँकि ये एरियल एनिमल्स हैं, ये अंडे, कई बर्ड्स ज़मीन पर अंडे देते हैं, कई जो उनका जहाँ पर वो रहते हैं वहाँ अंडे देते हैं, तो इन अंडों पर भी उनका प्रभाव होता है। और अल्टीमेटली इन सब चीज़ों का असर किस पर होता है, हम ह्यूमन बींग्स पर, हमारी हेल्थ पर, क्योंकि हमारी बॉडी में भी ये पेस्टिसाइड्स एक्यूमुलेट होते जा रहे हैं जो हमारी हेल्थ को प्रभावित करती हैं। तो आज का जो हमने विषय लिया है वो विषय है वर्मी कंपोस्टिंग, और दो दिन से हम यही देख रहे हैं। पहले दिन नम्रता मैडम ने स्पॉन की बात कही थी, उन्होंने कहा था कि स्पॉन मशरूम का सीड है, बीज है। कल बात हुई थी सेरिकल्चर में सीड्स की, कि उनको पहले स्टरलाइज किया जाता है और फिर उनसे उनका नेक्स्ट प्रोसेस किया जाता है ताकि कोई उनमें इन्फेक्शन ना हो। आज भी मैं बात कर रही हूँ कि जिन वर्म से हम वर्मी कंपोस्ट को प्राप्त कर रहे हैं, तो हम क्यों ना हमारे एग्रीकल्चरल लैंड पर वर्मी कल्चर करके उन वर्म्स की संख्या को बढ़ाएं। तो बस मैं यही आप सभी से निवेदन करना चाहती हूँ कि इस तरह के जो रोज नए नए सब्जेक्ट्स लेकर के हम विषय विशेषज्ञों को लेकर के आपके सामने प्रस्तुत होते हैं, तो आप इसका फायदा उठाएं और फायदा उठा करके इस पर क्रियान्वित करने की कोशिश करें। एनीबडी हैविंग क्वेरीज रिलेटेड टू द सब्जेक्ट कैन राइट इन चैट बॉक्स, डिस्कशन विल बी हेल्ड आफ्टर कंप्लीशन ऑफ लेक्चर। अगर आपको
विषय के प्रेजेंटेशन में कोई भी क्वेरीज हैं तो आप उससे संबंधित प्रश्नों को चैट बॉक्स में लिखिएगा, विषय विशेषज्ञ उनके लेक्चर के बाद में इसका समाधान करेंगे। नाउ फॉर फर्दर कंडक्शन ऑफ द प्रोग्राम आई हैंड ओवर टू नैन्सी मैडम। ओवर टू नैन्सी मैडम। थैंक यू वेरी मच मैडम फॉर द थीमेटिक इंट्रोडक्शन एंड मेकिंग थिंग्स मोर क्लियर फॉर अवर पार्टिसिपेंट्स। नाउ आई वुड लाइक टू इन्वाइट डॉक्टर शालिनी विजयवर्गीय, फैकल्टी कॉमर्स डिपार्टमेंट, फॉर द गेस्ट इंट्रोडक्शन एंड वेलकम ऑफ अवर फर्स्ट गेस्ट स्पीकर डॉक्टर संजय कनोजे। ओवर टू यू शालिनी मैडम। थैंक यू मैडम। एंटरप्रेन्योरशिप, स्किल डेवलपमेंट एंड करियर अपॉर्चुनिटीज इन बायोलॉजिकल साइंसेज विषय पर आयोजित 7 दिवसीय कार्यशाला के तृतीय दिवस पर सभी अतिथियों एवं प्रतिभागियों का हार्दिक स्वागत करती हूँ। प्रथम वक्ता के रूप में आज हमसे जुड़े हैं डॉक्टर संजय कन्नौजे, मुख्य कार्यपालन अधिकारी जिला पंचायत कांकेर छत्तीसगढ़। आपका हार्दिक अभिनंदन सर। डॉक्टर संजय कन्नौजे ने बीएससी मैथ्स से तथा एमए पॉलिटिकल साइंस से किया है। मनरेगा की ग्रामीण विकास में भूमिका विषय पर आपने पीएचडी की उपाधि हासिल की है। बहुआयामी व्यक्तित्व के धनी डॉक्टर संजय कन्नौजे को एनसीसी में सी सर्टिफिकेट भी प्राप्त है। वर्ष 2008 से 2015 तक लगातार आप एसडीएम के पद पर बिलासपुर, पेड्रा रोड, भाटापारा, सिमगा, भोपालपट्टनम आदि स्थानों पर पदस्थ रहे। उत्कृष्ट कार्यों के लिए आपको कई पुरस्कार प्राप्त हुए हैं। मुख्य कार्यपालन अधिकारी जिला पंचायत कोंडा गांव के पद पर पदस्थापना के दौरान प्रधानमंत्री आवास योजना में उत्कृष्ट कार्य हेतु पंचायती राज मंत्रालय भारत सरकार द्वारा वर्ष 2018 में प्रधानमंत्री आवास में राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया। मुख्य कार्यपालन अधिकारी जिला पंचायत कांकेर के पद पर पदस्थापना के दौरान दीनदयाल उपाध्याय पंचायत सशक्तिकरण वर्ष 2019-20 में पंचायत सशक्तिकरण में उत्कृष्ट कार्य हेतु लगातार 2 वर्ष तक आपको राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया। यही नहीं, स्वच्छता के क्षेत्र में भी उत्कृष्ट कार्य करने पर पेयजल एवं स्वच्छता विकास जल मंत्रालय भारत सरकार द्वारा आपको राष्ट्रीय पुरस्कार प्रदान किया गया। उत्कृष्ट कार्यों हेतु आपको प्राप्त पुरस्कारों की लंबी फहरिस्त अपने कर्तव्यों के प्रति आपके जुनून एवं गंभीरता को दर्शाती है। हार्दिक शुभकामनाओं के साथ मैं आमंत्रित करती हूँ डॉक्टर संजय कन्नौजे को कि वे कार्यशाला के आज के विषय वर्मी कंपोस्टिंग पर अपने विचार हमारे साथ साझा करें। ओवर टू यू डॉक्टर संजय कन्नौजे सर। जी थैंक यू मैडम। मैं डॉक्टर संजय कन्नौजे और मेरे सहपाठी डॉक्टर कोमल को इस वर्मी कंपोस्टिंग के ई वर्कशॉप के लिए नॉमिनेट किया गया, इसके लिए मैं बहुत बहुत धन्यवाद व्यक्त करता हूँ। एंड गुड आफ्टरनून ऑल फ्रेंड्स एंड सभी प्रतिभागीगण। जैसे कि हम लोग देखते हैं कि आज वर्मी कंपोस्टिंग लेक्चर पे हमारा टॉपिक है कि हमारा देश के लगभग 80% जो पॉपुलेशन है वो आपका एग्रीकल्चर पर ही डिपेंडेंट है, कृषि पर आधारित है। और हम देखते हैं कि लगभग जो फार्मर्स हैं वो केमिकल फर्टिलाइजर का बहुत ज्यादा उपयोग कर रहे हैं, जिससे कि जो सॉयल का जो फर्टिलाइजर है वो उसकी जो उर्वरक जैव उर्वरक क्षमता है वो बहुत कम होते जा रहा है। तो उसका एक बेस्ट ऑप्शन है कि वर्मी कंपोस्ट का उपयोग हम लोग अधिक से अधिक करें। और वर्मी कंपोस्ट तो हम देखते हैं कि व्हाट इज द वर्मी कंपोस्ट है क्या कि? तो सामान्यतः हम वर्मी कंपोस्ट को केचुआ खाद भी कहते हैं, जो कि केचुआ खाद के द्वारा ऑर्गेनिक पदार्थों को, वनस्पति है, भोजन है, गोबर है या अन्य जो कचड़े हैं, उस वेस्ट मटेरियल को विघटित करने के बाद में वर्मी कंपोस्ट खाद का निर्माण होता है। ये वर्मी कंपोस्ट खाद में पर्याप्त मात्रा में प्लांट न्यूट्रिशन एंड आपको बेनिफिशियल माइक्रोब्स होते हैं, जिसमें जो कि आपके फसलों के लिए, सब्जी के लिए, वेजिटेबल के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है। और
इसके अलावा हम लोग देखते हैं कि जो वर्मी कंपोस्ट जो खाद है ये जो जो पॉल्यूशन है कि है मिट्टी पे या आपका वायु में या अन्य जो जमीन की उर्वरक क्षमता को ये नुकसान पहुंचाता है। इसके अलावा हम लोग देखते हैं कि वर्मी कंपोस्ट खाद का उपयोग करने से आपका सेल्फ हेल्प ग्रुप है या जो फार्मर्स हैं जो बेरोजगार युवक हैं उनको रोजगार का एक नया आयाम प्रदान करता है। इसके अलावा इसमें जो रिसाइकलिंग की एक आपका अच्छा बेनिफिट मिलता है कि हम एक फार्म से लेकर के हम इसको दूसरे फार्म में अगर ले जाते हैं तो वो पुनर्चक्रण होता है जिससे कि जो वेस्ट मटेरियल है उसका पुनर्चक्रण या संधारण आपका होते रहता है। इसका जो डिटेल्स है कि वर्मी कंपोस्टिंग का क्या प्रोसेस है, उसका क्या टेक्निकल है, वर्मी कंपोस्ट का केमिकल फर्टिलाइजर के साथ में हम उसका जो कंपैरिजन करेंगे तो उसको हमारे जो एक्सपर्ट है डॉक्टर कोमल जी उनको आपको डिटेल में बताएंगे। मैं एक क्योंकि मैं सीओ जिला पंचायत अभी कांकेर के पद पर ही पोस्टेड हूँ तो एक हमारे छत्तीसगढ़ में एक मॉडल है आपका NGGB, उस पर मैं आपको थोड़ा सा फोकस करना चाहूंगा मैं कि छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट ने जो NGGB के तहत प्रत्येक विलेज में वर्मी कंपोस्टिंग बनाने का कार्य चालू किया है। इसके तहत हम लोग देखते हैं कि हम लोग प्रत्येक विलेज में हम लोग गोठान बनाए हुए हैं और गोठान में आपका जो SSG की जो महिलाएं हैं और जो गोठान समिति है वे आपका जो पशुपालक है गोपालक है उनसे 2 रुपया प्रति किलो में गोबर खरीदी करते हैं और 2 रुपया प्रति किलो में गोबर खरीदने के बाद में उसको 2.5 से 3 महीने में उसको वर्मी कंपोस्ट खाद बनाने का प्रोसेस करते हैं। इसके लिए जो हमारे जो प्रत्येक विलेज में जो आपका लगभग 10 से 15 महिलाएं का जो समूह है प्लस गोठान समिति के जो सदस्य हैं इनको KVK के माध्यम से हमने एग्रीकल्चर के माध्यम से इनका जो प्रोसेसिंग है कैसे बनाया जाता है उसका हम लोग टेक्निकल और हम लोग ट्रेनिंग दिए हैं और फिर जाकर के आपको लगभग 2.5 से 3 महीने के बाद में ये वर्मी कंपोस्ट खाद बनाने का काम करते हैं और वर्मी कंपोस्ट खाद बनाने के बाद में इसको हम लोग जो आपका सहकारी समिति होता है सहकारी समिति के माध्यम से हम लोग फार्मर्स को 10 रुपये प्रति किलो में बेचते हैं। इस प्रकार से 2 रुपये का जो गोबर है वो आपका 10 रुपये में वर्मी कंपोस्ट खाद का बिक्री होता है। मैं जैसे अभी यहाँ सीओ जिला पंचायत कांकेर के रूप में पोस्टेड हूँ तो जैसे हमारे यहाँ कांकेर जिले में लगभग 206 गोठान में हम लोग इसी प्रकार से गोबर से आपका वर्मी कंपोस्ट खाद बनाने का काम हम लोग कर रहे हैं। तो हम लोग देखते हैं कि 1 साल में लगभग हम लोग 1,20,000 गोबर की खरीदी किए हैं जिसमें लगभग 30 क्विंटल वर्मी कंपोस्ट खाद का उत्पादन हुआ है। तो हम लोग ये मोटा मोटा ये मानते हैं कि हम लोग अगर गोबर से वर्मी कंपोस्ट खाद का निर्माण करते हैं तो लगभग 40% वर्मी कंपोस्ट खाद का उत्पादन होता है। इस प्रकार से जो समूह की महिलाएं हैं लगभग 2 करोड़ रुपये का वर्मी कंपोस्ट खाद का इनके द्वारा बिक्री किया गया है और एक जो सेल्फ हेल्प ग्रुप की महिलाओं को लगभग औसतन 10 से 12 महिलाओं को उसमें 10 से 12 महिलाएं होती है तो एक महिला को लगभग 10 से 12 हजार रुपये का प्रॉफिट हो रहा है। तो ये काफी अच्छा है क्योंकि इससे सेल्फ हेल्प ग्रुप का जो एक इनकम का जो स्रोत है वो जनरेट हो रहा है। इसके साथ साथ में जो मिट्टी के जो फर्टिलाइजर है जो हम लोग जैव उर्वरक की बात करते हैं वो काफी बढ़ रहा है और किसानों में इसका काफी मोटिवेशन देखने को मिल रहा है क्योंकि ये जनरली वर्मी कंपोस्ट खाद हम अगर खुले मार्केट में जाते हैं तो वो हमको प्राप्त नहीं होता है लेकिन हम सहकारी समिति के माध्यम से वर्मी कंपोस्ट की बिक्री कर रहे हैं तो लोगों में काफी उत्साह भी है और किसान इसका उपयोग भी कर रहे हैं। तो इसका छत्तीसगढ़ के मॉडल में हम लोग अगर हम लोग देखते हैं तो इसका काफी यूजफुल है और प्रत्येक गांव में वर्मी कंपोस्ट खाद बनाने का काम किया जा रहा है जो कि वहीं की स्वसहायता समूह की महिलाएं और जो गोठान समिति के सदस्यों के द्वारा किया जा रहा है। और मैं इसके टेक्निकल पार्ट ग्रुप में फिर इनका टोटल क्या प्रोसेस है क्या उनका विधि है कौन से केचुए खाद का उपयोग किया जाता है बाकी मैं इसके लिए मैं डॉक्टर कोमल को आग्रह करूंगा कि वो आगे का आपको कंटिन्यू करेंगे। इस संबंध में प्रतिभागियों को कुछ पूछना है एडमिनिस्ट्रेटिव चीज या कुछ चीज तो आप लोग अपने क्वेरी कर सकते। सर एक पार्टिसिपेंट का क्वेश्चन आया था कि इससे क्या इनकम जनरेट होती है तो यस यस जी मैडम पूछ रही है ये निकिता शर्मा जी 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 निकिता जी अच्छा क्वेश्चन है। मैं वही चीज बताया कि जैसे हम लोग यहाँ छत्तीसगढ़ में जो मैं बताया था प्रत्येक गांव में आपका जो स्वसहायता समूह की महिलाएं होती है या जो अनएम्प्लॉयड जो बेरोजगार युवक हैं वो आपको गोबर की खेती कर रहे हैं और जैसे अगर मैं एक टैंकर की बात करूँ एक वर्मी टाके की बात करूँ तो लगभग उसमें 15 क्विंटल गोबर प्लस आपका अन्य वनस्पति है या आपका पेड़ा है या अन्य जो कचरे हैं उसका उपयोग करने के बाद लगभग 40% उसमें आपका वर्मी कंपोस्ट खाद का उत्पादन होता है।
तो अगर हम लोग देखते हैं तो मोटा मोटी लगभग अगर हम उससे फायदा तो होता है, क्योंकि तो लगभग 15 किलो हम लोग गोबर अगर खरीदते हैं तो 30 रुपए का गोबर बनता है, और उसको जब हम लोग वर्मी कंपोस्ट खाद जब हम लोग उपयोग करते हैं तो वो लगभग 10 रुपए किलो में वर्मी कंपोस्ट खाद का उत्पादन होता है। इसमें हमको एक वर्मी टाका में हम लोग लगभग 5 किलो केचुआ का उपयोग करते हैं, तो 5 किलो केचुआ का लगभग 250-300 रुपया और जोड़ लीजिए, तो लगभग मोटा मोटा हम लोग देखते हैं तो 250-300 रुपया 250 से 300 रुपया खर्च करने के बाद में हमको लगभग उसमें 400 रुपये का फायदा होता है। एक दूसरा क्वेश्चन है गजेंद्र जी का। जी जी, वर्मी कंपोस्ट में जो अर्थवर्म है उनके नेचुरल प्रेडेटर को कैसे मैनेज करेंगे, जो प्रेडेटर से उसके जो शत्रु हैं उनसे कैसे उनकी रक्षा करें। ये थोड़ा सा टेक्निकल क्वेश्चन मैडम, मैं डॉक्टर कोमल को इसके लिए दूंगा। मैं कोमल जी ही वो आगे के क्वेश्चंस को देख लेंगे। थैंक यू वेरी मच कनोजी सर फॉर गाइडिंग अस एंड फॉर शेयरिंग योर वैल्यूएबल थॉट्स ऑन वर्मी कंपोस्टिंग। Your guidance will surely help our participants. Now, I would like to again invite Dr. Shalini Vijayvargiye for the guest introduction of and welcome of our second guest speaker, Dr. Komal Singh Keram. Thank you, madam. Shalini, madam. Thank you, ma'am. To take this program forward, I would like to introduce the second esteemed speaker for today, Dr. Komal Singh Keram. Welcome, sir. Dr. Komal Singh Keram is currently a subject matter specialist in soil science at Krishi Vigyan Kendra, Kanker, Chhattisgarh. As your current title suggests, that you are an expert in the fields of agriculture and soil science. Having done BSc in agriculture from Indira Gandhi Krishi Vishwavidyalaya Raipur, and MSc PhD in soil science and agricultural chemistry from Jawaharlal Nehru Krishi Vishwavidyalaya Jabalpur, you have qualified ICAR NET in soil science and UGC NET with environmental science. Your 7 research papers and 4 articles are published in different international and national journals. Indian Society of Soil Science, New Delhi, Indian Association of Soil and Water Conservationist, Dehradun, Uttarakhand, Indian Society of Soil, Salinity and Water Quality Quality, Karnal, Haryana, Indian Society of Soil, Survey and Land Use Planning, Nagpur, National Environmentalist Association, Ranchi, Adi Sansthaon ke aap Ajivan Sadasya hain. Soil fertility, especially in micronutrients, soil, water, and air quality, bioinformatics in agriculture, remote sensing and GIS, आदि आपकी विशेष रुचि के क्षेत्र हैं। ऐसे बहुआयामी व्यक्तित्व के धनी डॉक्टर कोमल सिंह केराम को अपने बीच पाकर हम गौरवान्वित महसूस कर रहे हैं। कार्यशाला के आज के विषय वर्मी कंपोस्टिंग पर अपने ज्ञान एवं अनुभव को हमारे साथ साझा करने के लिए मैं आमंत्रित कर रही हूं डॉक्टर कोमल सिंह केराम सर को। ओवर टू यू डॉक्टर केराम सर। ओके, थैंक यू मैडम, थैंक यू फॉर दिस नाइस इंट्रोडक्शन ऑफ माइन, एंड आई वुड लाइक टू आल्सो थैंक द होल फैकल्टी मेंबर्स ऑफ डिपार्टमेंट ऑफ जियोलॉजी एंड बायोटेक्नोलॉजी, स्पेशली लीना लखानी मैडम एंड संजय सर, to give me a chance or opportunity to interact with the students, faculty members, and the people who are to be an entrepreneur in the field of vermicomposting by the platform of e-workshop of entrepreneur skill development and career opportunities in biological science.
Can we start, madam, our presentation? Yes, sir. Yes, sir. Yes. Okay, some slide is visible, madam. Yes, sir. Excuse me. Okay. Sir, slide show me kijiye. Okay, okay, madam. सर अगेन डू द स्लाइड शो मैडम थोड़ा सा यहाँ पर स्क्रीन शो नहीं हो रहा है बफर हो रहा है नेट प्रॉब्लम है मैं कर रहा हूँ स्टॉप कर दिया क्या स्क्रीन शेयर स्टॉप कर दिया क्या आपने अभी स्लाइड शो रहा है मैडम नहीं सर स्क्रीन शेयर पहले कीजिए शायद आपने स्टॉप कर दिया उसको हेलो कोमल सर स्लाइड विजिबल है मैडम जी नहीं अभी अभी शेयर हो रही है इसकी हाँ विजिबल है सर इसको स्लाइड मोड में ले आइए आप सर उसको फुल स्क्रीन नहीं नहीं आपने गलत उसको कर दिया नहीं नहीं सर बंद कीजिए जिसको अभी खोला उसको बंद कीजिए शिवा मैडम सर को गाइड कर दीजिए सर अगर दिक्कत आ रही हो तो हम यहां से शेयर कर दें विजिबल है मैडम हाँ हाँ विजिबल है सर ओके जैसे कि आज टॉपिक है वर्मी कंपोस्टिंग इट इज ए बायोटिक और बायोलॉजिकल इंडिकेटर ऑफ सॉइल हेल्थ फॉर सस्टेनेबल एग्रीकल्चर एज वेल एज ए गुड एंटरप्रेन्योर फॉर द इनकम जनरेशन अमंग स्पेशली वुमेन्स ऑफ सेल्फ हेल्प ग्रुप एंड द अनएम्प्लॉयड यूथ कहने का अर्थ ये है कि जो वर्मी कंपोस्ट ये हमारे यहाँ छत्तीसगढ़ में नरवा गरवा घुरवा बाड़ी योजना है जिसके अंतर्गत एक अभिन्न घटक है और इसके साथ साथ ये एक जैविक या बायोटिक सूचक है सॉइल हेल्थ सॉइल के स्वास्थ्य के लिए बेहतरीन स्वास्थ्य के लिए ताकि हम उस पर सतत निरंतर रूप से टिकाऊ खेती कर सके इसके साथ साथ ये एक बहुत ही अच्छा उद्यम है खासकर गाँव में या शहर में घरेलू महिलाओं के लिए जो गांव के स्तर पे हैं और जो बेरोजगार युवक युवा या युवतियां हैं इनके पास रोजगार का कोई अन्य साधन नहीं है खासकर ग्रामीण स्तर पर उनके पास व्यवसाय या नौकरी का स्रोत बहुत कम होता है ये उनके लिए उद्यम स्थापित कर एक आय का अच्छा स्रोत बनाने के लिए आय अर्जन करने के लिए एक बेहतरीन विकल्प है क्योंकि इसमें जो लागत है या इनपुट कास्ट है वो बहुत मिनिमल होता है बहुत कम होता है और इसका जो आउटपुट है वो इससे डेढ़ गुना ज्यादा होता है इस पे मेहनत भी बहुत जिसको कहते हैं वुमेन ट्रेजेडरी जिसमें मेहनत भी बहुत कम लगता है ये एक स्लाइड है जिसमें कुछ वेस्ट के बारे में है सिटी म्युनिसिपल वेस्ट एग्रीकल्चर वेस्ट काउडंग पोल्ट्री वेस्ट और अन्य प्रकार के जो वेस्ट हैं अपशिष्ट पदार्थ हैं ये सालाना हमारे देश में
1155 मेट्रिक टन इतने हमारे देश में जनरेट होते हैं, जिसका भी हम 50% भी उसको रिसाइकल करके यूज नहीं कर पाते, वो एज ए वेस्ट हम उसको डंप कर देते हैं। और वो एज ए वेस्ट डंप करने के बाद ये किसी एनर्जी के फॉर्म में ट्रांसफॉर्म होकर इधर इन्वायरमेंट में, वायुमंडल में या जमीन में ये लॉस हो जाते हैं। सिमिलरली इनके लॉस होने के साथ साथ 6000 मेट्रिक टन सॉइल इरोजन, मतलब सॉइल मृदा का कटाव या मृदा के क्षरण के कारण ये पूरे के पूरे जाकर समुद्र में मिल जाते हैं, जिसका हम दोहन या सदुपयोग नहीं कर पाते। ये इतना हमारे यहाँ लॉस होता है। ये वर्मी कंपोस्टिंग शब्द, इसको हम देखेंगे आगे, ये क्यों करते हैं? तो जैसे संजय सर ने बताया था, मैडम ने भी डिस्क्रिप्शन दिया था कि पॉल्यूशन ऑफ सॉइल एंड एयर वाटर एंड फूड। हम देखते हैं कि आज के परिवेश में जो आधुनिक खेती है, इसमें बहुतायात में अंधाधुंध या कह लें बहुतायात में या अंधाधुंध रूप से रासायनिक उर्वरकों का बहुत प्रयोग किया जाता है बगैर सोचे समझे, बहुत ज्यादा मात्रा में, क्योंकि सबको एक स्वार्थ होता है कि जितना, या उनका किसानों को लगता है कि जितना हम खाद डालेंगे उतना पौधों का या फसल का बढ़वार होगा और उतना ज्यादा उत्पादन हमको मिलेगा, जबकि ऐसा नहीं होता। इसके ज्यादा उपयोग करने से मृदा प्रदूषित होता है, उसके फिजिकल केमिकल और बायोलॉजिकल जो कैरेक्टरिस्टिक है उस पर वो नेगेटिव इफेक्ट डालता है। सिमिलरली एयर या हवा में, जैसे हम अभी देखते हैं कि जो नॉर्थ इंडिया है, पंजाब हरियाणा और दिल्ली और राजस्थान पश्चिमी उत्तर प्रदेश, जहां पर जो फसल अवशेष हैं उनको जला दिया जाता है, जिससे कि एयर पॉल्यूशन होता है, साथ ही साथ वाटर पॉल्यूशन, क्योंकि जब बहुत मात्रा में परालियों को जलाया जाता है इससे टेम्परेचर इंक्रीज होता है, विभिन्न प्रकार के जो जहरीले गैस हैं, कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन मोनोऑक्साइड, जो वायुमंडल को भी प्रभावित करते हैं, और साथ साथ जो सरफेस सॉइल है या सरफेस ऊपरी जो सतह की मृदा है उसमें जो सॉइल मॉइस्चर या सॉइल वाटर है वो या तो इवापोरेशन, टेम्परेचर बढ़ने के कारण इवापोरेशन के रूप में वो वायुमंडल में वाष्पोत्सर्जित हो जाते हैं, या उनका जो ग्राउंड लेवल है वो दिन ब दिन डिप्लीट या नीचे चला जाता है। और अल्टीमेटली ये तीनों इफेक्ट होने से अल्टीमेटली ये फूड चेन को और जो उत्पादन है, जो प्रोड्यूस है, उसको इफेक्ट करते हैं। कई बार एग्जाम्पल के लिए हम लेते हैं कि सब्जियों का, जो सब्जियों की खेती करते हैं, इनमें कीड़े बहुत ज्यादा अटैक करते हैं, कीड़े या बीमारी, इनके लिए इनमें निरंतर रूप से किसान जो बिजनेस के या व्यवसाय के रूप में सब्जियों का उत्पादन करते हैं बड़े रकबे में, वो इंसेक्टिसाइड का उसमें या पेस्टिसाइड का स्प्रे करते हैं, और स्प्रे करने के विद इन 2 or 3 days वो मार्केट में उसको लॉन्च कर रहे थे बेचने के लिए, जबकि किसी भी पेस्टिसाइड का इफेक्ट मिनिमम 1 week या 6 या 7 दिन उस फूड में उसका रेसिडुअल इफेक्ट होता है। इसको कम करने के लिए हमको एक क्वालिटी, गुणवत्ता युक्त खाद्य पदार्थ प्राप्त हो, हमारी मृदा की स्वास्थ्य बनी रहे, हमारे वायुमंडल स्वच्छ रहे, जो वाटर बॉडीज हैं, जो पानी है, जो वाटर बॉडीज अंडरग्राउंड भूमिगत जल या सॉइल मॉइस्चर है मेंटेन रहे, इसके लिए हमको वर्मी कंपोस्टिंग जरूरी है। सेकंड है हाई इनपुट कॉस्ट, जैसे कि हम देखते हैं कि फर्टिलाइजर, केमिकल फर्टिलाइजर है, उनका उनको ट्रांसपोर्टिंग करने खरीदने में काफी उनमें लागत लग जाता है। तीसरा है डिपेंडेंसी और सेल्फ डिपेंडेंस में आत्मनिर्भरता, ये खासकर वर्मी कंपोस्टिंग एक ऐसा उचित माध्यम है, खासकर एग्रीकल्चर के फील्ड में या एग्रीकल्चर से रिलेटेड जो महिलाएं हैं या स्टूडेंट्स हैं या बेरोजगार युवा हैं, जो अपने घर या आसपास या ग्रामीण क्षेत्र में रहकर वहां पर जो अपशिष्ट पदार्थ है, जो जैविक अपशिष्ट पदार्थ है, उसको इकट्ठा करके और कुछ केचुए के माध्यम से उसको वर्मी कंपोस्ट में तब्दील करें, और वो एक इनका इनकम का अच्छा साधन बने, इनकम जनरेशन का अच्छा साधन बने, साथ ही साथ जो भूमि की उर्वरा शक्ति है, गुणवत्ता है, उसको बनाए रखे। नेक्स्ट है रिसाइकलिंग मीन्स परिवर्तन या पुनर्चक्रण। जैसे अपशिष्ट पदार्थ हैं या वेस्ट मटेरियल है, क्रॉप के रेसिड्यू हो या एनिमल मैन्यूअर्स हो, ये एक फर्स्ट फॉर्म है। अगर हम इनको डायरेक्टली खेतों में
या खेतों में अप्लाई करेंगे ये बहुत अच्छे क्वालिटी के नहीं होंगे, लेकिन इसको हम अनदर फॉर्म में ट्रांसफॉर्म करके, फर्स्ट फॉर्म से अनदर फॉर्म में ट्रांसफॉर्म करके हम इसको एक क्वालिटी फुल या गुणवत्ता युक्त खाद के रूप में परिवर्तित करके अपने खेतों में या फसल उत्पादन में उपयोग कर सकते हैं, जिससे कि मृदा, हवा, पानी, जल और खाद्य पदार्थ की गुणवत्ता बनी रहे और साथ ही साथ एक आय का अच्छा स्रोत पूरे वर्ष भर और कम लागत में ये बना रहे। नेक्स्ट, जैसे वर्मी टेक्नोलॉजी, ये वर्म्स एक लैटिन शब्द है जिसका अर्थ कीड़ा, वर्म या कीड़ा होता है, और कंपोस्ट डिकम्पोजिशन ऑफ ऑर्गेनिक मैटर इन द प्रेजेंस ऑफ माइक्रोबियल एजेंट्स या माइक्रोब्स के उपस्थिति में जो अपघटन या सड़ने का जो प्रक्रिया होती है उसी को हम कंपोस्टिंग कहते हैं। लेकिन जब इसमें हम केचुए को इंट्रोड्यूस कर देते हैं इस सड़न की या सड़न की प्रक्रिया में या डिकम्पोजिशन के प्रोसेस में जब केचुए को एज ए एजेंट इंट्रोड्यूस कर देते हैं तब ये वर्मी कंपोस्ट कहलाता है। आप देख रहे हैं जैसे मेथड ऑफ कंपोस्टिंग बाय यूजिंग अर्थवर्म हु लिव्ड इन सॉइल, ईट बायोमास एंड एक्सक्रीट इन द डाइजेस्टेड फॉर्म एज ए वर्म कास्ट। सिमिलरली वर्मी कल्चर ये एक वैज्ञानिक पद्धति है कि जिससे हम एक कंट्रोल्ड या नियंत्रित कंडीशन पे अर्थवर्म के केचुओं के जनसंख्या को या उसके ब्रीड को इंक्रीज करते हैं। और जब हम वर्मी कंपोस्टिंग और वर्मी टेक्नोलॉजी, अगर वर्मी कल्चर दोनों शब्दों को मिला देते हैं तो इसी को हम एडवांस रूप में वर्मी टेक्नोलॉजी कहते हैं। एक छोटा सा इसका परिभाषा है कि वर्मी कंपोस्टिंग इज ए इम्पोर्टेंट कॉम्पोनेंट ऑफ ए ऑर्गेनिक फार्मिंग, एक ऑर्गेनिक जैविक खेती का एक अभिन्न या मुख्य घटक है जिसमें बहुत कम या लगभग ना के बराबर खर्च में हम इस रूलर या अर्बन जो बायो वेस्ट है इसको एक न्यूट्रिएंट रिच ऑर्गेनिक मैन्यूअर के रूप में तब्दील करते हैं यूजिंग अर्थवर्म के उपस्थिति में। इसके बहुत सारे सिनोनिम्स हैं जैसे वर्म कंपोस्ट, वर्मी कास्ट, वर्म कास्टिंग, वर्म ह्यूमस और वर्म मैन्यूअर। इसके लिए इसको जो वर्मी कंपोस्ट है इसको ब्लैक गोल्ड भी कहा जाता है, जैसे प्लेटिनम को व्हाइट गोल्ड कहा जाता है वैसे ही वर्मी कंपोस्ट को ब्लैक गोल्ड कहा जाता है। इसके लिए एक फ्रेज यूज करते हैं G2G2G, मींस गार्बेज टू ब्लैक गोल्ड, ब्लैक गोल्ड टू गार्डन फॉर क्वालिटीफुल प्रोड्यूस। ये जब ऑर्गेनिक मैटर या प्लांट रेसिड्यू जब ये ब्रेक डाउन होते हैं अर्थवर्म के प्रेजेंस में, अर्थवर्म इसमें फीड करते हैं, माइक्रोबियल डिग्रेडेशन, माइक्रोबियल डिकम्पोजिशन होता है माइक्रोबियल एजेंट्स के द्वारा, बैक्टीरिया, एक्टिनोमाइसिटिस, फंगस एक्सेट्रा, और ये अल्टीमेटली इनका जो एंड प्रोडक्ट है वो लेस देन 2 माइक्रोन के साइज में आता है, तब इनको हम वर्मी कंपोस्ट कहते हैं। ये न्यूट्रिएंट रिच होते हैं, ये सॉइल कंडीशनर के रूप में काम करते हैं और ये माइक्रोबियल और एंजाइमेटिक एक्टिविटी इसमें बहुत ज्यादा मात्रा में पाई जाती है। इसमें प्राइमरी, सेकेंडरी, प्राथमिक, द्वितीयक या जो सूक्ष्म पोषक तत्व हैं जैसे नाइट्रोजन, नत्रजन, फास्फोरस, स्फुर, पोटेश, कैल्शियम, मैग्नीशियम, जिंक, आयरन काफी अच्छी मात्रा में और सबसे सिंपलेस्ट फॉर्म में पाया जाता है, क्योंकि प्लांट अपने रूट के द्वारा मिट्टी से या फर्टिलाइजर में जो वाटर सॉल्यूबल फॉर्म होते हैं उनको डायरेक्ट वो उस रूप में नहीं लेता, वो सबसे सिंपलेस्ट फॉर्म में लेता है, जबकि फर्टिलाइजर में, केमिकल, रासायनिक उर्वरक में वो एक कॉम्प्लेक्स फॉर्म में होते हैं। सेकंड है ये एक इको फ्रेंडली, नॉन टॉक्सिक कंज्यूम, नॉन टॉक्सिक, इको फ्रेंडली, और इसमें किसी भी प्रकार की फॉसिल एनर्जी का उपयोग नहीं होता या दोहन नहीं किया जाता है, जस्ट एक बायोलॉजिकल रिसाइकल प्रोसेस है। जैसे कंपोस्टिंग किया जाता है वैसे ही एक बायोलॉजिकल, सेम सिमिलर ये बायोलॉजिकल रिसाइकलिंग प्रोसेस है। ये फुल्ली स्टेबलाइज होते हैं एज ए सॉइल अमेंडमेंट, हम इसको यूज कर सकते हैं। इसमें CN रेशियो 11:13:1 होता है, थोड़ा कम होता है और ये कम भी होना चाहिए, आगे देखेंगे। इसमें माइक्रोबियल डाइवर्सिटी बहुत ज्यादा हाई अमाउंट की होती है, बहुत ज्यादा मात्रा में होती है, एंजाइमेटिक एक्टिविटी और फाइन, इसमें छोटे छोटे दानेदार चाय पत्ती के जैसे आकार होते हैं जिसको हम फाइन पर्टिकुलेट स्ट्रक्चर कहते हैं। ये वाटर या मॉइस्चर होल्डिंग कैपेसिटी को इंक्रीज करता है। ये बहुत सारे प्लांट ग्रोथ हार्मोन्स, ह्यूमिक एसिड
को डेवलप करते हैं या उसमें से रिलीज करते हैं आफ्टर वर्मी कंपोस्टिंग के बाद, आफ्टर वर्मी कंपोस्टिंग जब ह्यूमस के फॉर्म में कन्वर्ट होते हैं और उससे सिंपलेस्ट फॉर्म में कन्वर्ट होते हैं, तो बहुत सारे प्लांट रेगुलेटर्स, प्लांट ग्रोथ प्रमोटिंग रेगुलेटर्स सीक्रेट करते हैं। ये कुछ ये टेबल है जिसमें वर्मी कंपोस्ट की न्यूट्रिएंट एनालिटिकल डाटा है। इसका पीएच पूरे प्रोसेस के दौरान और फाइनल एंड प्रोडक्ट बनने में 6 to 7 के बीच लगभग न्यूट्रल होना चाहिए। ऑर्गेनिक कार्बन ये 9.15 to 17% है। ये काफी एज ए केमिकल फर्टिलाइजर के में तुलना करें तो उसमें ऑर्गेनिक कार्बन 0 होता है, नील होता है, क्योंकि वो फैक्ट्री में बनाया जाता है। और ये नेचुरल रूप से बनने के कारण इसमें ऑर्गेनिक कार्बन का कंटेंट बहुत 9 to 17% तक होता है। इसके अलावा ये सीएन रेशियो 11 to 13:1 और एक बहुत अच्छी मात्रा में, हालांकि केमिकल फर्टिलाइजर से कम, क्योंकि वो हाईली कॉन्सेंट्रेटेड होते हैं और ये नेचुरल रूप से फॉर्म होने के बनने के कारण इसमें मुख्य पोषक तत्व तो जैसे नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम, ये थोड़ा कम होते हैं, कम मात्रा में पाए जाते हैं। लेकिन इसके साथ साथ जो माइक्रो न्यूट्रिएंट्स और सेकेंडरी न्यूट्रिएंट्स हैं जैसे सल्फर, आयरन, कॉपर, मैग्नीज, कैल्शियम, मैग्नीशियम, ये सब सेकेंडरी और माइक्रो न्यूट्रिएंट्स हैं, ये भी कंटिन्यू और स्टडी स्टेट में वो जमीन में मौजूद होते हैं मिट्टी के साथ। तो स्टडी स्टेट से ये डायनामिकली प्लांट को धीरे धीरे और कंटिन्यूअस ये न्यूट्रिएंट को रिलीज करते जाते हैं और प्लांट अपने रूट के माध्यम से उसको अपने अंदर एब्जॉर्ब करते जाता है। एक्चुअल में ये जो न्यूट्रिएंट है वर्मी कंपोस्ट पे, ये डिपेंड करते हैं कि रॉ मटेरियल में जो न्यूट्रिएंट कॉन्स्टिट्यूएंट्स हैं वो कितने मात्रा में है, ये उस पर डिपेंड करता है। जो हम रॉ मटेरियल या प्लांट रेसिड्यू या अपशिष्ट पदार्थ जो हम वर्मी कंपोस्टिंग के लिए यूज कर रहे हैं उसके कंसंट्रेशन पे डिपेंड करता है। ये वर्मी कंपोस्टिंग के कुछ प्रकार हैं। तो सबसे पहले इसमें तीन बातों का ध्यान रखा जाता है वर्मी कंपोस्टिंग के लिए कि आपके पास कितनी मात्रा में कच्चा पदार्थ, कच्चा माल या अपशिष्ट पदार्थ या रॉ मटेरियल उपलब्ध है, पहला इस पे डिपेंड करता है। दूसरा, आपके पास कंपोस्टिंग के लिए स्ट्रक्चर कितनी मात्रा में है या कितने बड़े हैं। और थर्ड लेवल है प्रोडक्शन लेवल कि आपको कितना प्रोडक्शन करना है, आपकी रिक्वायरमेंट कितनी है। ये तीन लेवल पे इसको डिसाइड किया जाता है, इसके स्ट्रक्चर में रॉ मटेरियल के बेसिस पे, स्ट्रक्चर के बेसिस पे और अमाउंट ऑफ प्रोडक्शन कि कितना प्रोडक्शन करना है, इसके बेसिस पे वर्मी कंपोस्टिंग की जाती है। अगर प्रोडक्शन बेसिस पे देखें तो ये 3 स्केल पे होता है, स्मॉल, मीडियम, लार्ज। स्मॉल में 5 to 10 tons, ये छोटे या लघु आकार के हैं होते हैं, इसमें टैंक बनाए जाते हैं। दूसरा है मीडियम मध्यम जिसमें 10 to 50 tons और लार्ज में 50 to 100 tons के लगभग इतना वर्मी कंपोस्ट प्रोड्यूस किया जाता है। अब देखें स्मॉल स्केल में ये दो प्रकार से होते हैं, एक बेड मेथड जिसमें कोई स्ट्रक्चर नहीं बनाया जाता, इस पे जमीन पे टेम्पररी फ्लोर बना करके 5 feet लंबा, 3 feet चौड़ा और 2 feet ऊंचा, जिसमें 1 to 1.5 quintal तक रॉ मटेरियल आ जाता है, इसको बिछा दिया जाता है और इसमें केचुए को इनोकुलेट कर दिया जाता है। इसमें लगभग 1 quintal तक का वर्मी कंपोस्ट तैयार हो जाता है, ये टेम्पररी मेथड है। और सेकंड होता है पिट मेथड, पिट मेथड या टैंक मेथड, इसमें सीमेंटेड फ्लोर होता है, इसमें सीमेंट की टंकियां बनाई जाती है जिसका साइज लंबाई मिनिमम 6 feet होता है, चौड़ाई 3 feet और ऊंचाई 2 feet। इसमें 1 to 2 quintal तक रॉ मटेरियल या कच्चा पदार्थ या कच्चा माल डाला जाता है, जिसमें 1 to 1.5 quintal तक, इसमें 1.5 quintal तक लगभग वर्मी कंपोस्ट प्राप्त होता है। इसमें जो टैंक की लंबाई है वो डिपेंड करता है, वो आपके आपके पास जमीन या स्थान कितना उपलब्ध, सर आपका वॉइस नहीं आ रहा है, कोमल सर आप सुन पा रहे हैं हमें? मैम नेटवर्क इशू है सर के साइड से शायद।
ट्राई कर रहे होंगे सर जी, कोमल सर की तरफ से कुछ नेटवर्क इश्यू हुए, जैसे ही सॉल्व होता है तो फिर से कंटिन्यू करेंगे सर आपसे। जब तक कोमल सर कंटिन्यू करें तो मैं थोड़ा सा आप लोगों को बताना चाहूँगी। जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया था, अर्थवॉर्म्स बड़े लाभकारी होते हैं और इनका जो रोल होता है ये किसानों के लिए दोस्त माने जाते हैं, और इनके इंटेस्टाइन के अंदर जो एक्टिविटीज़ होती हैं, एक्चुअली इनका जो सिक्रीशन होता है बॉडी के बाहर भी, इनकी जो बॉडी वाल होती है, इनकी जो बॉडी सरफेस होती है, वहाँ से भी सब्सटेंस का रिलीज होता है, और ये जो सिक्रीशन होता है ये वहाँ की मिट्टी के साथ में मिलकर के, वहाँ के ऑर्गेनिक वेस्ट के साथ में मिलकर के उसको डिकम्पोज की प्रोसेस करना शुरू कर देते हैं। कोमल सिंह जी आ चुके हैं तो मैं सर से ही निवेदन करूँगी कि वो कंटिन्यू करें। कोमल सर अपने माइक को अनम्यूट कर दीजिए, आप माइक को अनम्यूट कर दे। ओके मैडम, कहाँ से डिसकंटिन्यू हुआ था मैडम? हमारे यहाँ थोड़ा सा नेट प्रॉब्लम है। हाँ सर, वो पिट वाला आप बता रहे थे, दो बेड बताए थे आपने जी। ओके बेड मेथड और पिट मेथड जो आपने बताई थी जी सर जी। और अगर आपको ये लग रहा हो सर कि आपके वहाँ से नेटवर्क इश्यू है तो आप वहाँ से स्क्रीन शेयर ना करें, हम यहाँ से कर देते हैं, आप सिर्फ वहाँ से बोलिए। विजिबल है मैडम स्क्रीन? हाँ विजिबल है, विजिबल है सर, कंटिन्यू करिए जी सर। ओके फिर से तो टाइप ऑफ वर्मी कंपोस्टिंग या वर्मी कंपोस्टिंग प्रकार है यहाँ से चालू करते हैं। सॉरी फॉर द नेटवर्क इशू, थोड़ा सा नेटवर्क इशू में ज्यादा प्रॉब्लम है। कोमल सर, मैडम बोलिए, मैं आपसे निवेदन करूंगी कि मोबाइल भी अपने पास में रखें, मोबाइल भी आप अपने पास में रखिएगा ताकि इस तरह की कोई भी इशू हो तो मैं आपसे कांटेक्ट कर सकूं जी सर। कंटिन्यू कीजिए प्लीज जी।
ये वर्मी कंपोस्टिंग के प्रकार हैं, इनके वर्मी कंपोस्टिंग तीन बातों पर डिपेंड करता है कि आपके पास कितने क्वांटिटी में रॉ मटेरियल अवेलेबल है, सेकंड आपके पास जो कंपोस्टिंग का स्ट्रक्चर है वो कैसा है और कितनी कितनी मात्रा में है, और थर्ड लेवल है प्रोडक्शन लेवल पे कि आपको कितनी मात्रा में वर्मी कंपोस्ट की आवश्यकता है। अगर हम प्रोडक्शन लेवल पे देखें तो ये तीन स्केल में प्रोडक्शन किए जाते हैं, स्मॉल मीडियम लार्ज। स्मॉल मीडियम में 10 से 5 टन, मीडियम में 10 से 50 टन और लार्ज स्केल में 50 से 100 टन। अगर हम स्मॉल लेवल पर वर्मी कंपोस्टिंग करना चाहते हैं 5 से 10 टन के लिए, तो इसमें दो प्रकार से किया जाता है, एक बेड मेथड, एक पीट मेथड। बेड मेथड एक टेम्पररी ऑप्शन है, इस पे टेम्पररी फ्लोर बना, ग्राउंड पे फ्लोर बना लिया जाता है जिसका, जिसमें रॉ मटेरियल इंड्यूस किया जाता है, जिसका लंबाई 5 फीट, चौड़ाई 3 फीट और ऊंचाई 2 फीट, जिसमें 1 से 1.5 क्विंटल तक रॉ मटेरियल यूज किया जाता है। इसका जो ग्राउंड फ्लोर है वो भी टेम्पररी होता है। सेकेंड है पिट मेथड और टैंक मेथड। इसमें एक सीमेंट और ईंटों के माध्यम से एक टैंक बना लिया जाता है, इसमें जो फ्लोर होता है वो सीमेंटेड, परमानेंट सीमेंटेड होता है, ये परमानेंट टाइप ऑफ स्ट्रक्चर है। इसका साइज होता है 6 फीट लेंथ, ब्रेड्थ 3 फीट और इसका जो हाइट है वो 2 फीट होती है। इसमें 1 से 2 क्विंटल तक रॉ मटेरियल यूज होता है और फाइनल प्रोडक्ट हमको 1.5 क्विंटल तक इसमें वर्मी कंपोस्ट की प्राप्ति हो जाती है। इसमें देखिए इसकी जो बेड की लंबाई है या पीट की या टैंक की जो लंबाई है, ये आपके पास कितनी मात्रा में या कितना लंबा आपके पास जमीन है उसकी उपलब्धता पे वो डिपेंड करता है। आप इसके साइज को लंबा भी कर सकते हैं, मींस जो लंबाई है वो आप 10 फीट की भी बना सकते हैं, 12 फीट की भी बना सकते हैं, लेकिन मिनिमल साइज इसका 6 फीट से छोटा नहीं होना चाहिए। पिट मेथड में इसकी जो चौड़ाई है वो 3 से 4 फीट में, मैक्सिमम 3 फीट इसका साइज रखा जाता है इसकी चौड़ाई, क्योंकि एक नॉर्मल पीपल, नॉर्मल इंसान का जो हाथ है वो 5 फीट उसकी हाइट होती है, और एक तरफ से अगर वो हाथ फैलाए तो 1.5 फीट उसका हाथ की लंबाई होती है। अगर वो दोनों तरफ काम करना चाहे तो 1.5 फीट राइट से और 1.5 फीट लेफ्ट से, तो 1.5 मिला करके 3 फीट इसकी चौड़ाई होती है कि आसानी से वो उस पर कुछ अगर वर्क करना चाहे तो कर सकता है। और ऊंचाई इसकी हमेशा 2 फीट रखनी चाहिए। 2 फीट इसलिए क्योंकि अगर ये 2 फीट से ऊंचा हुआ तो एरेशन की प्रॉब्लम होती है, जो वायु के वातायन की समस्या होती है, नीचे ग्राउंड लेवल तक वो नहीं पहुंच पाते, वहां भी माइक्रोबियल और एंजाइमेटिक एक्टिविटी चलती रहती है, और जो अर्थवर्म इंड्यूस करते हैं इसमें वो लेटरली और अपवर्ड से डाउनवर्ड की ओर मूव करते हैं, तो उनको वहां पर हवा की कमी हो जाती है। नेक्स्ट है बेड मेथड। बेड मेथड ये एक टेम्पररी स्ट्रक्चर इसमें बना लिया जाता है, छोटे छोटे ईंटों की छोटी छोटी दीवार करके इस पे जो रॉ मटेरियल है उसको बेड की तरह बिछा दिया जाता है, और इस पे ही ऊपर एक रूफ बना दिया जाता है कि डायरेक्ट सनलाइट और रेनफॉल या बरसात में उसके बचाव कर सके। नेक्स्ट है हिप मेटर। इसमें एक डोम या सेमी सर्कल के रूप में या डोम के रूप में कचड़े को इकट्ठा करके एक डोम के रूप में लंबाई से बना दिया जाता है, इसमें भी रूफ कंपलसरी है, और जो फ्लोर होता है हिप मेथड में वो कंक्रीट का, उससे कंक्रीट का फ्लोर किया जाता है, क्योंकि अगर मिट्टी, नीचे की मिट्टी नरम होगी तो जो केचुए हैं वो उसको छेद करके नीचे की ओर डेप्थ में चले जाएंगे, और जो अपने साथ जो रॉ मटेरियल है जिसको उन्होंने खाया है वो वहां पर उसको अदर वर्मी कास्ट के रूप में वहां पर रिलीज करेंगे, या रॉ मटेरियल को वो अपने साथ नीचे ले जाकर जमा कर अपने वहीं पर वो उसको दोहन करते हैं। ये कुछ फोटोग्राफ्स हैं जो वुमेन्स पार्टिसिपेंट अपने घरेलू स्तर पे पार्टिसिपेंट्स करती बनाती हैं, वर्मी कंपोस्टिंग करती हैं। फिर डोमेस्टिक में है घरेलू स्तर पे प्लास्टिक शीट और बेम्बू के माध्यम से एक टैंक जैसा बना लिया जाता है घर के या किचन गार्डन के उपयोग के लिए या फ्लोरिकल्चर के लिए, कुछ वुडन टैंक का यूज किया जाता है या वुडन बॉक्स का यूज किया जाता है, और
उसके नेक्स्ट है पोर्टेबल वर्मी टैंक। ये प्लास्टिक का बना होता है, प्लास्टिक सीट का ये पोर्टेबल, इसको आप एक स्थान से दूसरे स्थान पर भी ले जा सकते हैं। ये कृषि सेवा केंद्र या जो इनपुट डीलर्स हैं उनके यहाँ प्रोवाइड रहता है, 2400 रुपए मिलता है। इनकी लंबाई 12 फीट लंबाई होती है, 4 फीट चौड़ाई और 2 फीट ऊंचाई होती है। ये जो पहला टैंक देख रहे हैं इस पे एक पाइप लगा हुआ है और ये नीचे बकेट लगा हुआ है, गड्ढा करके बकेट डाला गया है। तो जब इस पे रॉ मटेरियल डाला जाता है और केंचुओं को इसमें छोड़ा जाता है, उसके बाद इसमें सिंचाई करना पड़ता है, पानी देना पड़ता है ताकि नमी बनी रहे। तो एक्सेस जो पानी होता है वो इस पाइप के माध्यम से ड्रेन आउट होकर इसमें कलेक्ट करता है, इसी को हम वर्मी वॉश कहते हैं, जिसमें बहुत सारे एंजाइम, माइक्रोबियल और माइक्रोब्स, बहुत सारे एंजाइम और जो रॉ मटेरियल में के जो सिंपलेस्ट न्यूट्रिएंट्स हैं वो इसमें मौजूद होते हैं। इसको हम फोलियर स्प्रे के रूप में यूज कर सकते हैं। एक देख रहे हैं ये लास्ट में विंडरो और ओपन मेथड, ये खुला तकनीक है लेकिन इसमें कुछ रिस्ट्रिक्शन है। ये काफी लार्ज स्केल पर प्रोडक्शन इसमें किया जा सकता है लेकिन रिस्ट्रिक्शन ये है कि आप इसको मिड जून से अक्टूबर सितंबर तक, क्योंकि ये बरसात का दिन होता है यहाँ पर, आप इसका उपयोग नहीं कर सकते खुले में, क्योंकि कभी कभी हैवी रेनफॉल्स होती है, रेनफॉल कंटिन्यू होने के कारण और हैवी रेनफॉल होने के कारण ये बह जाएंगे। तो मिड जून से आप सितंबर महीने तक इसको उपयोग नहीं कर सकते। अक्टूबर से फरवरी तक जब टेम्परेचर नॉर्मल होता है, बहुत ज्यादा गर्मी भी नहीं होती, बहुत ज्यादा ठंड भी नहीं होता, आप तब इसको यूज कर सकते हैं। और फरवरी के बाद, मार्च के बाद आप मिड जून तक वापस इसको यूज नहीं कर सकते, क्योंकि उस समय एनवायरनमेंट या टेम्परेचर बहुत ज्यादा होता है, वो 40 को क्रॉस कर जाता है टेम्परेचर, तो उस समय भी हम ओपन पिट या विंडरो मेथड से नहीं कर सकते। ये कुछ जहां पर टेम्परेचर ईयरली नियर अबाउट 22-25 ऐसे कंट्री में उसका यूज कर सकते हैं, लेकिन इंडिया में हम मिड अक्टूबर से फरवरी तक ही ओपन या विंडरो मेथड से वर्मी कंपोस्टिंग कर सकते हैं। ये बेड मेथड के कुछ परमानेंट स्ट्रक्चर हैं। ये फर्स्ट स्ट्रक्चर में आप देख रहे हैं इस पे टैंक बने हुए हैं और इसके बीच में ये एक गैप दिया हुआ है, इस पे पानी भर के डाल दिया जाता है, इसमें पानी हमेशा भर के रखा जाता है। जैसे एक सर संजय सर के सेशन में क्वेश्चन पूछ रहे कि नेचुरल एनिमी, तो टर्माइट्स, एंट्स मतलब दीमक, चींटी, रेप्टाइल्स, सांप, ये सब उसके नेचुरल एनिमी है। इनसे बचाव करने के लिए, क्योंकि जब ये यहाँ पर पानी भरा होगा इस गैप में, तो इसको चींटी क्रॉस करके टैंक के अंदर नहीं पहुंच पाएगी। सिमिलर केस दीमक के लिए भी है कि वो उसके क्रॉस करके इस पार नहीं आ पाएगा, इस कारण ये बनाया जाता है। ये थर्ड स्ट्रक्चर में आप देख रहे हैं कि इसमें भी एक पाइप, एक होल है जिसमें पाइप लगा हुआ है, यहाँ से जितना भी एक्सेस ऑफ वाटर है वो ड्रेन आउट होकर एक बकेट में कलेक्ट कर लिया जाता है और इसी को हम वर्मी वॉश कहते हैं। एज ए वर्मी वॉश फोलियर स्प्रे के रूप में आप फ्लावर प्रोडक्शन, फ्रूट प्रोडक्शन, उसके क्वालिटी और लस्चर बढ़ाने के लिए यूज कर सकते हैं। ये डायरेक्ट एप्लीकेशन किया जाता है प्लांट के ऊपर। नेक्स्ट है लार्ज स्केल, ये बहुत बृहद मात्रा में जब आप प्रोड्यूस करते हैं तब ऐसे लंबे लंबे स्ट्रक्चर, बड़े स्ट्रक्चर बनाने पड़ते हैं। और ये कुछ छोटे स्तर पे सेल्फ हेल्प ग्रुप की महिलाओं के द्वारा कुछ वर्मी कंपोस्टिंग का परमानेंट स्ट्रक्चर पे घर पे स्ट्रक्चर बना करके वर्मी कंपोस्टिंग किया जा रहा है। इसके कुछ परफॉर्मेंस क्राइटेरिया है वर्मी कंपोस्टिंग के, जिसमें है फर्स्ट साइट सिलेक्शन। साइट सिलेक्शन सबसे पहले आप एक ऊंचा स्थान का चुनाव करना है जहां पर पानी स्टेग्नेशन ना हो सके या पानी रुक ना सके, और वो आपके घर के पास आपके सर्विलेंस में, आपकी निगरानी में हो, और जहां आप इसकी सिंचाई करने के लिए पानी की व्यवस्था हो। कुछ अर्थवर्म के स्पीसीज हैं जैसे एसिनिया फेटिडा, इसको हम टाइगर, रिंगल वर्म या रेड वर्म कहते हैं, यूडीरस इंजीनिया, ये नाइट क्रॉल होते हैं। ये रात के समय जो अपशिष्ट पदार्थ है, ये क्रॉप रेसिड्यू है, इनको रात में खाने का काम करते हैं। पेरियोनिक्स एक्सकावेटर्स, ये नीले कलर के होते हैं, इसका थोड़े से नीले कलर के होते हैं इसलिए इनको ब्लू आर्म कहा जाता है। पॉलीफेरिथिमा एलोंगेटा, लेम्पिटो मेरुटिटी, लुब्रिकस रूबिलस एंड लुब्रिकस लुम्ब्रिकस टेरिस्टेरिस,
ये कुछ स्पीसीज हैं जिनको हम वर्मी कंपोस्टिंग में यूज करते हैं, ये इजीली लोकल मार्केट में या हमारे इंडिया में इजीली अवेलेबल हो जाते हैं। वैसे तो 8300 से ज्यादा इनकी स्पीसीज है, लेकिन लगभग 300 स्पीसीज ऐसे हैं जिनको हम वर्मी कंपोस्टिंग के लिए यूज कर सकते हैं, लेकिन कुछ उसमें एक्जोटिक वैरायटी है, मतलब हमारे देश के बाहर मिलते हैं, वो हमारे इंडिया में नहीं मिल पाते इजीली। लेकिन ये जो एसिनिया पेटिडा, इवडिलेस इंजीनिया, पेरियोर्निस एक्सकावेटस, पॉलीपेरिटिमा एलोंगेटा, ये इजीली हमारे इंडिया में, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश में इजीली मार्केट में अवेलेबल हो जाते हैं। और वर्मी कंपोस्टिंग ये जो पूरी प्रोसेस है, ये मीजोफिलिक प्रोसेस है, मीन्स इसमें टेम्परेचर 20 से 25 डिग्री के बीच ये सबसे उत्तम टेम्परेचर माना जाता है, कि अगर 20 डिग्री से कम हो जाए तो इसमें माइक्रोबियल एक्टिविटी कम हो जाते हैं, जिससे कि रेट ऑफ डिकम्पोजिशन स्लो हो जाता है, और अगर 25 डिग्री से या 30 डिग्री से ऊपर हो जाए टेम्परेचर तो ये माइक्रोब्स के लिए भी एज वेल एज केचुए के लिए भी, ज्यादा तापमान होना उनके लिए, उनके शारीरिक रूप के लिए वो नुकसानदायक है। इसका जो पीएच है वो ओवरऑल प्रोसेसिंग के दौरान या ओवरऑल प्रोडक्शन के दौरान 6 से 9 के बीच होना चाहिए। अगर वो 6 से कम हुआ, मींस एसिडिक कंडीशन पे गया, तो भी केचुए के लिए नुकसानदायक है, माइक्रोबियल एक्टिविटी कम हो जाती है, जिससे कि जो बायोलॉजिकल बायोडिग्रेडेबल जो बायोलॉजिकल डिकम्पोजिशन है रॉ मटेरियल का, अवशिष्ट पदार्थ का, वो स्लो हो जाता है। अगर 9 से ऊपर चला जाए पीएच, तो इसमें जो सोडियम सॉल्ट्स हैं या मैग्नीशियम सॉल्ट्स हैं उनकी क्वांटिटी ज्यादा बढ़ जाती है, जो केचुए के लिए नुकसानदायक होते हैं। इसका जो मॉइस्चर कंटेंट एडुकेट, एक आइडियल मॉइस्चर है वो फील्ड कैपेसिटी कहते हैं हम, फील्ड कैपेसिटी होना चाहिए, मीन्स 60-65% इसमें मॉइस्चर कंटेंट होना चाहिए। 62, अब इसको जज कैसे किया जाएगा, जैसे आप कचड़े को या उठाएं हाथ में तो उसमें नमी हो और उसको ऐसे दबाने से एक बॉल बन जाए, बंधन बन जाए, मगर उसमें से पानी के बूंद टपकने नहीं चाहिए। अगर वो टपकने लगे मतलब वो ज्यादा है, उस पे पानी के बूंद टपकने नहीं चाहिए, और अगर आप उठाकर उसको एक बंधन बनाए, बांधे, तो एक बॉल जैसा बन जाए, आपका हाथ गीलापन लगने लगेगा। और इसमें जो एरेशन है, वातायन, हवा का जो हवा की जो एंट्री है वो मिनिमम 50% होना चाहिए, मैक्सिमम तो ज्यादा हो सकता है क्यों, लेकिन वो एक सिर्फ ऊपर की तरफ से खुला होता है, इस कारण ये इसमें 50% एरेशन कंटिन्यूस होना चाहिए। इसलिए इसकी हाइट हमेशा, वर्मी कंपोस्ट टैंक की हाइट हमेशा 2 फीट ही बनाई जाती है, कि आराम से जो एरेशन है, जो हवा का वातायन है, वो हवा का आदान प्रदान वो आसानी से ऊपर से नीचे तो बराबर हो सके, कहीं पर हवा की कमी ना रह जाए। और इसके बाद प्रोटेक्शन फ्रॉम डायरेक्ट सनलाइट और टेम्परेचर एक्सट्रीम्स, इसके लिए एक परमानेंट स्ट्रक्चर या रूफ होना चाहिए। ये एक्सट्रीम टेम्परेचर मतलब अत्यधिक तापमान से भी बचाता है, डायरेक्ट सनलाइट से भी बचाता है, और बारिश के दिनों में डायरेक्ट जो रेनफॉल होता है उससे भी इसको प्रिजर्व करता है। अवॉइड द स्ट्रॉन्ग लाइट ऑफ सन, मतलब जो सूर्य की तेज किरणें हैं उससे इसको बचाना चाहिए, क्योंकि जैसे ही वो केचुए के बॉडी पर पड़ता है वो पैरालाइज्ड हो जाता है विद इन 10 मिनट्स। और केचुए जब टंकी में पूरे खाद जितने भी अपशिष्ट पदार्थ हैं उसको भरने के बाद 15 से 20 दिन के बाद ही केचुआ छोड़े, उसमें ये आप निष्कर्ष निकाल लें कि उसमें कोई एक्स्ट्रा टेम्परेचर, एक्स्ट्रा ये हीट ना बची हो, क्योंकि अगर वो, क्योंकि कोई भी रॉ मटेरियल जब डिकम्पोज होना चालू होता है, और खास करके गोबर या काउडंग, फ्रेश काउडंग, वो जब डिकम्पोज होना चालू होता है तो ट्रमंडस अमाउंट ऑफ टेम्परेचर रिलीज करता है, जो केचुए के लिए नुकसानदायक है। तो पहले आप सुनिश्चित कर लें कि जो आपका रॉ मटेरियल है अब उसमें से कोई किसी प्रकार की ऊष्मा बाहर नहीं आ रही है, वो एक नॉर्मल टेम्परेचर पे है, तो वो जो केचुए को नुकसान नहीं पहुंचाएगी, तभी उसमें आप केचुए को इंट्रोड्यूस करेंगे। कुछ बेडिंग मटेरियल और फूड सोर्स है, सबसे पहला वो उसके कैरेक्टरिस्टिक ये है कि पहले वो ऑर्गेनिक होना चाहिए, उस पर इनऑर्गेनिक मटेरियल नहीं होना चाहिए, कोई मेटल, प्लास्टिक या अनडिकम्पोजेबल कोई मटेरियल उसमें नहीं होना चाहिए। ऐसे पदार्थ होना चाहिए जो आसानी से सड़ जाए, जिसमें कार्बन की मात्रा ज्यादा हो। दूसरा, हाई एब्जॉर्बेंसी। हाई एब्जॉर्बेंसी मीन्स वो ज्यादा मात्रा में पानी को अपने अंदर अवशोषित करके रख ले,
तीसरा है गुड बल्क डेंसिटी। गुड बल्क डेंसिटी पोटेंशियल मींस उसमें पोर स्पेस ज्यादा हो, छिद्र ज्यादा हो, जिसमें वो हवा और पानी दोनों को ट्रैप करके अपने अंदर रख सके काफी लंबे समय तक। और लास्ट है लो प्रोटीन और लो नाइट्रोजन कंटेंट और हाई सीएन रेशियो। ये इंपॉर्टेंट फैक्टर है, क्योंकि अगर मान लीजिए प्रोटीन या नाइट्रोजन की कंटेंट अगर उसमें रॉ मटेरियल में ज्यादा हो तो अर्थवर्म को केवल और केवल एक बीमारी होती है, इसको हम कहते हैं शोर क्रॉप। वो इसी कारण होती है कि अगर आपके रॉ मटेरियल में प्रोटीन या नाइट्रोजन कंटेंट ज्यादा है तो उसको वो शोर क्रॉप नाम की बीमारी होती है। उसमें वो सेगमेंट जो सेगमेंट वाइज उसका जो बॉडी का स्ट्रक्चर होता है वो सेगमेंट वाइज वो डिसेक्ट होने लगता है, टूटने लगता है। इस कारण इसमें जो प्रोटीन या नाइट्रोजन कंटेंट है या फ्रेश लीव्स हैं, पत्तियां हैं, जो ताजा पत्तियां हैं उनको कम रखा जाता है। जो दलहन वाली फसल है उसके अवशेष कम रखे जाते हैं। और सीएन रेशियो हमेशा इसमें हाई रखा जाता है। हाई मीन्स कार्बन की मात्रा ज्यादा होगी, क्योंकि जितने मात्रा में ज्यादा कार्बन होगा उतना ही माइक्रोबियल एक्टिविटी बढ़ेगा। अगर कार्बन की मात्रा लो होगी तो माइक्रोबियल एक्टिविटी भी स्लो डाउन हो जाएगा, जिससे कि आपका रेट ऑफ डिकम्पोजिशन स्लो हो जाएगा। ये कुछ बेडिंग मटेरियल आप यूज कर सकते हैं, जैसे कि हमारे फार्म वेस्ट जो खेत या प्रक्षेत्र के पैरा हैं, गोबर हैं, या जो गौशाला के जो मिट्टी है उसको उपयोग कर सकते हैं, काउ यूरिन है। सिटी वेस्ट है, किचन वेस्ट है, आपके घरेलू स्तर पे वेजिटेबल मार्केट या सब्जी मार्केट का जो बाजार का जो वेस्ट है, फ्रेश काउडंग आप और जो रोटेन काउडंग है वो 1:1 के रेशियो में यूज करना चाहिए। इसके अलावा जो सेरिकल्चर, जैसे कल बघेल सर ने बताया था सेरिकल्चर के, उसके जो रेसिड्यूज होते हैं सिल्क प्रोडक्ट के वो हम यूज कर सकते हैं। एनिमल मैन्युअर्स हैं, डेयरी एंड पोल्ट्री वेस्ट हैं, फूड इंडस्ट्री के वेस्ट हैं, म्यूनसिपल एंड सॉलिड वेस्ट हैं, जो आपके नगर पालिका या नगर निगम के जो वेस्ट होते हैं उसको हम यूज कर सकते हैं। बायोगैस स्लरी मीन्स जो बायोगैस प्लांट होते हैं उसके जो स्लरी आफ्टर मीथेन का यूज करने के बाद जो स्लरी जो बचता है उसको ये उसको यूज कर सकते हैं। शुगर केन फैक्ट्री की जो खोई उसके जूस निकालने के बाद जो स्ट्रॉ बचता है उसको हम यूज कर सकते हैं। और जो वुड इंडस्ट्री होते हैं जहाँ पर जो आरा मशीन या चिरान मशीन जहाँ लगा होता है वहां पर जो सौ के डस्ट निकलते हैं, बुरादा जिसको कहते हैं लकड़ी का बुरादा, उसको उपयोग कर सकते हैं। इसमें मैंने हाईलाइट किया पोल्ट्री वेस्ट और म्यूनिसिपल सॉलिड वेस्ट, इसको हम डायरेक्टली वर्मी कंपोस्ट में यूज नहीं कर सकते, क्योंकि इनकी कॉन्सेंट्रेशन, इनमें न्यूट्रिएंट की कॉन्सेंट्रेशन बहुत ज्यादा मात्रा में होती है, प्लस इसमें बहुत सारे हैवी मेटल्स और पॉल्यूटेंट मेटल्स जैसे क्रोमियम लेड भी इंक्लूड होते हैं। तो ये अल्टीमेटली वर्मी कंपोस्टिंग में जो केचुए हैं उनके लिए नुकसानदायक होते हैं। इसको आफ्टर ट्रीटमेंट, आफ्टर वन ट्रीटमेंट के बाद ही हम यूज कर सकते हैं। ये कुछ एग्रीकल्चर वेस्ट हैं जिसमें ड्राई ऑर्गेनिक वेस्ट, सोरगम और राइस स्ट्रॉ, ड्राई लीव्स, पिजन पी मतलब अरहर के जो वेस्ट हैं, और मूंगफली का जो हस्क होता है वो वेस्ट, वेजिटेबल, सोयाबीन के रेसिड्यू। इसके अलावा इसमें कुछ खरपतवार जिसको हम प्लांट वीड्स कहते हैं, अनवांटेड प्लांट जो खेतों में या सड़क के किनारे हैं, जैसे पार्थेनियम हिस्टोफोरम जिसको हम हिंदी में गाजर घास कहते हैं, ये एक बहुत अच्छा इसमें न्यूट्रिटिव वैल्यू होता है और आसानी से इसको हम वर्मी कंपोस्टिंग में यूज कर सकते हैं। ये कुछ प्री रिक्वेस्टीज या टूल्स या इम्प्लीमेंट्स हैं, जैसे आपको अपने सोर्स ऑफ वाटर उसकी पानी के साधन की सुनिश्चितता करनी पड़ेगी, कुछ बाल्टी या स्प्रेयर या हजारा खुरपी हैंड हो या फावड़ा, और इसके अलावा छन्नी, उसको हार्वेस्टिंग करने के लिए या छानने के लिए छन्नी का उपयोग किया जाता है, यह आपको पहले से सुनिश्चित करना पड़ेगा। ये रिसेंट में एक लार्ज स्केल जो प्रोडक्शन किया जाता है तो उसमें मैनुअल या लेबर का कॉस्ट कम करने के लिए, उसमें छानने के लिए बहुत ज्यादा लेबर यूज होते थे पहले, तो उसको रिड्यूस करने के लिए एक व्हील बैरो वर्मी कंपोस्ट हार्वेस्टर बनाया गया है। इसमें ये जो एक ये कंपार्टमेंट है, फर्स्ट कंपार्टमेंट, इससे रॉ मटेरियल जो वर्मी प्रिपेयर्ड वर्मी कंपोस्ट है यहाँ से डाला जाता है, इसको इसके बाद व्हील के रूप में इसको घुमाया जाता है। ये मैश लगा हुआ है छन्नी से जो वर्मी कंपोस्ट तैयार है यहाँ पर कलेक्ट किया जाता है,
और जो अनडिकम्पोजेबल या जो बड़े आकार के अनडिकम्पोजेबल रॉ मटेरियल है वो इस पैनल से बाहर निकल जाते हैं। वर्ब्स टू बी यूज्ड, कौन कौन से किस प्रकार की केचुए या किस किस्म के केचुए हमको केचुए खाद में यूज करना चाहिए। तो सबसे पहला कि ये वैसे तो तीन टाइप के होते हैं, एनासी जो बोरोइंग या छेद करने वाले, सेकंड है एंडोजेनिक जो जमीन में काफी अंदर तक चले जाते हैं, वो जमीन में ही रहते हैं, वो सरफेस लेयर पे कम मिलते हैं, और तीसरा होता है एपीजिक। तो हमको एपीजिक टाइप के जिसमें एसिनिया फेटिडा, यूडिलस एंजिनिया, पेरियोर्निक्स एक्सकावेटस, लेम्पिटो मेरुटी, ये सब इंडिजिनस और एक्सोटिक वैरायटी है, ये लोकल मार्केट में हमारे यहाँ इंडिया में अवेलेबल है। इनकी खासियत ये होती है कि ये 90% ऑर्गेनिक वेस्ट मटेरियल पे फीड करते हैं और ये जमीन की सतह पे मिलते हैं, लेकिन जो बोरेंग टाइप के होते हैं वो वेस्ट मटेरियल को अपने साथ ले करके नीचे की ओर, नीचे छेद की ओर, छेद बनाकर या छेद की ओर चले जाते हैं, वो काफी डेप्थ तक चले जाते हैं, तो उसमें वर्मी कंपोस्टिंग करना इम्पॉसिबल है। और ध्यान ये रखिएगा कि पेल कलर मीन्स जो लाइट कलर के होते हैं या पीले कलर के होते हैं, खासकर जो धान के खेतों में मिलते हैं, उनका उपयोग वर्मी कंपोस्टिंग के लिए नहीं किया जाना चाहिए, क्योंकि ये बोरिंग टाइप के होते हैं, बोरिंग मतलब छेद करने वाले होते हैं, ये ऊपर से रॉ मटेरियल को अपने मुंह में दबा करके नीचे जमीन में छेद करते करते काफी नीचे तक चले जाते हैं, और ये 90% मिट्टी को ही खाते हैं, ना कि ऑर्गेनिक वेस्ट। ये कुछ फोटोग्राफ्स हैं ऐसे जो वर्मी कंपोस्टिंग के लिए हम अर्थवर्म का यूज करते हैं, एसिनिया फेटिडा, यूटिलस इंजीनिया, पॉलीएनिक्स एक्सकावेटस। ये जो यूटिलस इंजीनिया है, ये थोड़े डार्क कलर के होते हैं, थोड़े से डार्क कलर के होते हैं, गाढ़े कलर के, और पेरियोनिक्स एक्सकावेटस इनमें से इनकी शरीर में थोड़ा सा ब्लूइश कलर, डार्क ब्लू कलर का अपीयरेंस दिखाई देता है, और ये बिल्कुल लाल रंग के होते हैं या लाल या गुलाबी रंग के। कुछ प्री प्रिपरेशन मेथड है कि आपको सबसे पहले वेस्ट कलेक्शन करना पड़ेगा, जो अपशिष्ट पदार्थ है उसको संग्रह एक जगह एकत्रित करना पड़ेगा, संग्रहण करना पड़ेगा, दूसरा उसमें उसको आपको छांटना पड़ेगा ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक। कभी कभी जो वेस्ट मटेरियल है या अपशिष्ट पदार्थ है उसमें प्लास्टिक या पॉलीथीन या अनडिकम्पोजेबल मटेरियल या कुछ लोहे के छड़ या अनवांटेड रॉक्स पत्थर, ये सब मिक्स होते हैं, तो इनको आपको अलग करना पड़ेगा। उसके बाद जो रॉ मटेरियल है उसको आपको चैफ कटर के द्वारा उनके साइज को कम से कम पांच सेंटीमीटर के साइज पे टर्न उसको तब्दील करना पड़ेगा चैफ कटर के माध्यम से। इसके बाद इसमें आपको मॉइस्चर 60% जैसे मैंने बताया था 60% मॉइस्चर मेंटेन करना पड़ेगा। नेक्स्ट है स्टार्टर या एडिटिव्स। स्टार्टर में आप जो पीपल का पेड़ है या बरगद का पेड़ है या कोई बहुत बड़ा पेड़ है, उसके छांव के नीचे की मिट्टी, क्योंकि जितने भी प्लांट्स के लीटर्स होते हैं उसके स्टेम लीफ वो एक जगह नीचे गिरते हैं और वहां पर माइक्रो ऑर्गेनिक मैटर ज्यादा होने की वजह से माइक्रोबियल की पॉपुलेशन ज्यादा होती है और वहीं पर माइक्रोबियल एक्टिविटी बहुत ज्यादा होती है, तो आप वहां की मिट्टी एज ए स्टार्टर ले सकते हैं। इसके अलावा एक वेस्ट डिकम्पोजर जैसे कि ट्राइकोडर्मा स्पीसीज का फंगस होता है ट्राइकोडर्मा वीडी, हाल में ही ये एक दो साल पहले नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ फार्मिंग ऑर्गेनिक फार्मिंग गाजियाबाद के साइंटिस्ट हैं डॉक्टर कृष्णा, उनके द्वारा रिलीज किया गया था, तो उसका भी आप उपयोग कर सकते हैं, क्योंकि वो अपने प्रेजेंस में रेट ऑफ डिकम्पोजिशन वो इंक्रीज कर देते हैं, उसकी तीव्रता को बढ़ा देते हैं। और इस लास्ट पॉइंट है सीएन रेशियो, ये सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट है कि जो सीएन रेशियो कार्बन और नाइट्रोजन का रेशियो ये 12 to 15:1 को एक्रॉस नहीं करना चाहिए, ना उसके पार इधर जाना चाहिए ना उसके नीचे जाना चाहिए, ये एक आइडियल सीएन रेशियो है। देखते हैं जो बेडिंग मटेरियल के साथ लेयर फॉर्मेशन कैसे करना है, तो सबसे फर्स्ट लेयर होगा वो सबसे नीचे का लेयर, ऊपर का नहीं सबसे नीचे का लेयर, हम नीचे की ओर से चलेंगे, तो सब जो सबसे नीचे का लेयर है वो 1/2 inch उसमें आप सॉफ्ट या मुलायम पत्तियां डालेंगे, क्योंकि क्या होता है टैंक बनाते समय कभी उसमें कुछ रेत के या मिट्टी के कुछ कंकड़ रह जाते हैं, कुछ प्लास्टिक के या कांच के, जो एकदम शार्प एज्ड होते हैं, नुकेले होते हैं,
ये अगर इस पे केचुए अगर इसके कांटेक्ट में आ जाए तो सीधा वो उसको काट देते हैं, क्योंकि केचुआ बहुत नरम और मुलायम होता है, वो सीधा उस पे चीरा लगा देते हैं। तो इससे बचाव करने के लिए कुछ मुलायम पत्तियों का उपयोग करेंगे आधे इंच की लेयर में, उसके ऊपर सेकेंड लेयर जिसमें आप कुछ रेत या संडी सॉइल का उपयोग छोटे छोटे ईंट के टुकड़ों के टूटे हुए टुकड़ों के साथ उपयोग करेंगे। ये इसलिए किया जाता है कि वहां पर पानी का रुकाव या पानी का भरण ना हो पाए, एक्सेस ऑफ वाटर वहां पर स्टेगनेट ना हो पाए। उसके लिए आपको जो सबसे ग्राउंड लेवल पे जो आप फ्लोर बनाएंगे वो 7% स्लोप होना चाहिए कि पानी एक छेद के माध्यम से ड्रेन आउट हो जाए, और बीच में उस वर्मी कंपोस्टिंग के लेयर के बीच में कहीं पानी रुके ना। इसके लिए आप 2 से 3 सेकंड लेयर जो होगा 2 से 3 इंच का सैंड और उसके साथ छोटे छोटे लाल जो ईंट होते हैं उसके कण होने चाहिए। ये पूरे वर्मी कंपोस्टिंग के एंड तक, स्टार्टिंग से एंड तक पहुंचती है लाल ईंट, ये गल वो मिट्टी के रूप में बदल जाते हैं। तीसरा लेयर होगा ऑर्गेनिक रेसिड्यू, इसके आप जितने भी आपके पास अपशिष्ट पदार्थ हैं, ये क्रॉप रेसिड्यू हैं, ऑर्गेनिक वेस्ट हैं, लगभग 50 किलो, इसको छोटे छोटे टुकड़ों में काट करके 30 सेंटीमीटर, लगभग 30 सेंटीमीटर की मोटाई पर सेकंड लेयर के ऊपर इसको बिछाना, ताकि इसमें मॉइस्चर और एरेशन दोनों आराम से आसानी से हो सके, इसमें पोर स्पेस मिल सके। फोर्थ लेयर है थर्ड लेयर जो था ऑर्गेनिक रेसिड्यूल रेसिड्यू लेयर के ऊपर 15 से 30 दिन का पुराना सड़ा हुआ 100 किलो गोबर इस ऑर्गेनिक रेसिड्यू के ऊपर 20 से 30 सेंटीमीटर की ओर 20 से 30 सेंटीमीटर के लेवल पे बिछाना है, या इतनी मोटाई पे बिछाना है, क्योंकि यही जो 15 से 30 दिन के सड़े हुए गोबर है यही माइक्रोबियल एक्टिविटी को स्टार्टिंग फेज इनिशियल मटेरियल फीडिंग मटेरियल प्रोवाइड करते हैं। अगर मान लीजिए आपके पास इतनी मात्रा में सड़े हुआ या सजा हुआ गोबर नहीं है तो आप इस पे एक जो फ्रेश काउडंग है उसकी स्लरी बना करके 1:1 रेशियो मीन्स 10 किलो आप अगर गोबर ताजे गोबर का उपयोग कर रहे हैं तो उसको 10 लीटर पानी में घोल करके उस थर्ड लेयर जो ऑर्गेनिक रेसिड्यू या कार्बनिक अपशिष्ट पदार्थ का जो लेयर है उस पे आप उसको स्प्रे कर दें या छिड़क दें, और जो सबसे टॉप लेयर होगा ये प्री डाइजेस्टेड मटेरियल होगा। मीन्स प्री डाइजेस्टेड मटेरियल मीन्स आप जब वर्मी कंपोस्ट स्टार्टिंग करेंगे उससे पहले आपको 50 किलो लगभग 25 किलो गोबर 25 किलो कचड़े को एक साथ मिला करके उसको सड़ाना होगा, इसको कहते हैं प्री डाइजेस्टेड मटेरियल। इसमें से किसी प्रकार की हीट रिलीज नहीं होगी, ना कोई बदबू आएगा, ना कोई स्मेल आएगा, ना ऑर्डर आएगा, तो ये सबसे टॉप लेयर में होना चाहिए। और इसके ये पांचों लेयर को फिलअप करने के बाद आप इसको 20 से 25 दिन पानी डाल डाल के इसको ठंडा करेंगे, क्योंकि जब मैंने पहले भी बताया था कि रॉ मटेरियल जब माइक्रोबियल डिकम्पोजिशन चालू होता है तो वो बहुत लार्ज अमाउंट में हीट एनर्जी रिलीज करता है, हीट रिलीज करता है, ये केचुए के लिए नुकसानदायक है। इसको आप जज करके कि हाँ इसमें से पूरा हीट रिलीज हो चुका है, उसके बाद आप 1 मीटर अगर आप एरिया के हिसाब से देखें तो 1 मीटर स्क्वायर में, मतलब 1 मीटर लंबा और 1 मीटर चौड़े और 1 मीटर गहरा, अगर इसमें आप लगभग 2000 नग केचुए उसमें छोड़ेंगे, और अगर आप क्वांटिटी की बात करें तो 1 क्विंटल के पीछे कम से कम 1 किलो आपको केचुए छोड़ने पड़ेंगे अपर लेयर में। इसके बाद केचुए छोड़ने के बाद आप उसमें लगातार पानी उसकी सिंचाई करेंगे, सिंचाई करने के बाद आप बोर जो रेशे या जूट के बोरे होते हैं इसको ढक दीजिएगा, क्योंकि ये जो नेचुरल एनिमी है उससे भी बचाते हैं, जैसे चिड़िया है, मुर्गियां हैं या सांप है, मेंढक है, इससे केचुए को बचाते हैं पहला। दूसरा ये जो मॉइस्चर है ना, टेम्परेचर अगर थोड़ा बहुत हाई भी हो गया तो ये मॉइस्चर को उस पर सेव करके रखते हैं। तो तीसरा, जब आप पानी डालते हैं तो बिल्कुल एकाएक प्रेशर पे नहीं जाता, वो लेटरल पूरे वर्मी बेड पे वो लेटरली उसको डिवाइड करता है विदाउट प्रेशर के साथ। और पूरे इस प्रक्रिया के दौरान, वर्मी कंपोस्टिंग की प्रक्रिया के दौरान 50 से 60% मॉइस्चर आपको मेंटेन करना पड़ेगा, इसके लिए आपको समय समय पर पानी उस बोरे के ऊपर पानी देना पड़ेगा। ये एक डायग्रामेटिक फिलिंग डायग्राम है जिसमें पिट को कैसे भरना है। तो नीचे आप देख रहे हैं
कि सबसे पहले ईंट के कुछ टुकड़े, उसके ऊपर इन्होंने रेत डाले हैं, उसके बाद अर्थवर्म, ये सबसे टॉप लेवल पे छोड़ा जाता है। इसमें उन्होंने कुछ सॉइल भी मिला लिया है, मिट्टी भी मिला लिया है। उसके जस्ट ऊपर का लेवल है ऑर्गेनिक या कार्बनिक रेसिड्यू या कार्बनिक अपशिष्ट पदार्थ, और सबसे टॉप लेवल पे इन्होंने 20 से 25 दिन सड़ा हुआ गोबर या काउडंग डाला हुआ है। ये कुछ मैकेनिज्म है वर्मी कंपोस्टिंग के दौरान। सबसे पहले जो ऑर्गेनिक रेसिड्यू है या अपशिष्ट पदार्थ है, वो फिजिकल ब्रेकडाउन होते हैं, ये अपने ओरिजिनल रूप से वो टूट कर वो दूसरे फॉर्म में या छोटे रूप में आते हैं। जब ये 2 माइक्रोन साइज से छोटे होते हैं तब इन जब ये 2 माइक्रोन साइज से जब छोटे होते हैं, जितने वो छोटे होंगे उतना उसका सरफेस एरिया ज्यादा होगा, जितना सरफेस एरिया ज्यादा होगा उतने ही माइक्रोबियल अटैक उस पे ज्यादा होगा, और माइक्रोबियल प्रोसेस ज्यादा होने के कारण ये जल्दी डिकम्पोज होगा। इसके साथ माइक्रोबियल डिकम्पोजिशन के साथ साथ इसमें कुछ एंजाइमेटिक एक्टिविटी भी होती है, जैसे कि प्रोटीएज, लाइपेज, एमाइलेज, सेलुलेज, काइटिन। सर नहीं चल रहा है सर, इनके प्रेजेंस में वो अपने कॉम्प्लेक्स फॉर्म से टूट करके सिंपलेस्ट फॉर्म में आता है, जिसको 5-10% जो अर्थवर्म है उसको अपने टिश्यू डेवलपमेंट के लिए यूज करता है, पॉपुलेशन इंक्रीज करने के लिए, एग लेइंग के लिए यूज करता है, बाकी वो कास्ट के रूप में, एक खाद के रूप में, विष्ठा के रूप में बाहर निकालता है। इसके साथ ही साथ एक म्यूकस मतलब केचुआ का पसीना, तो उसमें से एक फ्लूइड निकलता है उनके शरीर में से, जिसको हम केचुआ का पसीना कह सकते हैं। उस पसीने से जो वर्मी कंपोस्ट है उसको आप छोटे छोटे गोल गोल चाय पत्ती के दाने के रूप में आकृति और उसकी स्टेबिलिटी देने में काम आते हैं। ये अर्थवर्म प्रोडक्शन के दौरान अर्थवर्म क्या क्या काम करते हैं, केचुए क्या क्या काम करते हैं, पहला तो ये उसको में खाते हैं और उसको एक कास्ट या विष्ठा के रूप में बाहर निकालते हैं, साथ ही साथ ये उस पर छेद भी करते जाते हैं, जिससे कि केचुए का बायोमास भी बढ़ता है। इसमें केचुआ अपना प्रजनन भी करता है और कभी कभी मर भी जाता है, मरने से और उस केचुए के खाद में ऑर्गेनिक मैटर की मात्रा बढ़ती है। अगर वो रिप्रोडक्शन या प्रजनन कर रहा है तो कोकून बनता है, कोकून बनता है, कोकून के बाद उसमें से एम्ब्रियो और एम्ब्रियो के बाद उसमें से छोटे छोटे नियोटेट्स ये उसके बच्चे निकलते हैं, चूजे निकलते हैं, जिससे कि उसी अर्थवर्म टैंक में उसका पॉपुलेशन बढ़ता है, उसका जनसंख्या बढ़ता है। ये अर्थवर्म केचुआ और माइक्रो ऑर्गेनिज्म के बीच जब वर्मी कंपोस्टिंग होता है, डिकम्पोजिशन होता है, उसकी इंटरेक्शन है, दोनों के बीच क्या परस्पर संबंध होता है, तो केचुआ और माइक्रो ऑर्गेनिज्म ये दोनों ही ऑर्गेनिक मैटर के ऊपर अटैक करते हैं, इस पे अपना जीवन वो गुजारा करते हैं एक खाद्य पदार्थ के रूप में। और जब ये ऑर्गेनिक मैटर अपने सिंपलेस्ट फॉर्म में आता है तो ये मिनरलाइजेशन होता है, मतलब मिनरल्स के फॉर्म में, सिंपल जो सबसे लास्ट और सिंपल कंपाउंड होता है वो मिनरल्स के फॉर्म में होते हैं, जिसको हम प्लांट न्यूट्रिशन के रूप में देखते हैं, नाइट्रोजन, फॉस्फोरस, कैल्शियम, मैग्नीशियम और अदर माइक्रो न्यूट्रिएंट्स। इसके अलावा कुछ फाइटो हार्मोन्स होते हैं जैसे ऑक्सिन, साइटोकाइनिन, जिबरलिन, ये भी सीक्रेट करते हैं, कुछ ह्यूमिक मटेरियल, फ्री एंजाइम, एलिलोपैथिक जैसे ग्लूकोज, साइनोलेट, सिनर्जिन, और कुछ ये प्लांट डिसीज होते हैं या निमिटोड्स होते हैं उनको वो दूर करते हैं। वर्मी कंपोस्टिंग के हार्वेस्टिंग जब वो अगर पक जाए, ये 2-2.5 महीने में तैयार हो जाते हैं। 2-2.5 महीने में तैयार होने के बाद सबसे पहले इसमें से किसी प्रकार की कोई बदबू नहीं आती है, कोई ऑर्डर नहीं आता, कोई स्मेल नहीं आता। ये छोटे छोटे काले रंग के जैसे चाय पत्ती के दाने होते हैं उसके रूप में परिवर्तित हो जाते हैं, वो नेकेड आई से या खुली आंखों से दिखता है। तो जब ये आपको दिखने लगे आप समझ जाइए कि वर्मी कंपोस्ट तैयार हो गया है। तो इसको छानने से पहले 1 हफ्ते पहले आप इसमें पानी डालना बंद कर दीजिए, अब ये सूखने लगेगा, क्योंकि गीला जो वर्मी कंपोस्ट है वो छन्नी में बहुत दिक्कत होता है, वो छन नहीं पाता। तो आप इसमें 1 हफ्ता पहले पानी डालने की प्रक्रिया बंद कर दें। जैसे जैसे लेयर सूखते जाएगा आप उसको एक ढेर या हिप बना लें। हिप बनाने से जैसे जैसे वो हिप सूखता जाएगा वर्मी कंपोस्ट जो उसमें केचुए हैं वो नीचे की ओर जाते जाएंगे, नमी की ओर जाते जाएंगे। तो आप उस हिप को छान अलग कलेक्ट करके उसको छान लीजिएगा।
फिर नेक्स्ट लेयर आएगा, वो जब सूखने लगेगा फिर आप उस पर हिप बना लीजिए या ढेर बना लीजिए, फिर केचुए नीचे जाएंगे, उसको आप फिर कलेक्ट करके फिर छानते जाइएगा। इसके लिए जो छन्नी है कम से कम 2 mm के साइज की, इसमें छन्नी यूज किया जाता है। और छानने के बाद इसको एक ठंडे जगह जहां पर अंधेरा हो, इसको एक पॉलीथीन बैग में लेबल और टैग करके स्टोर कर लिया जाता है। लेकिन इसकी जो स्टोरेज या कंप्लीट पैकिंग है वो एज पर डिमांड की जाती है, डिमांड जब डिमांड आता है उसके एक हफ्ता पहले, क्योंकि जो फाइनल वर्मी कंपोस्ट होता है उसमें केचुए के कुछ अंडे भी रहते हैं जिसको कोकून कहते हैं, वो वहां से फिर न्यूट्रिएंट्स या उसके चूजे निकलते हैं, उसमें एंजाइमेटिक एक्टिविटी सक्रिय रहती है, माइक्रोबियल एक्टिविटी सक्रिय रहती है। इस कारण उसको पूरा कंप्लीट ऊपर से उसके माउथ को बंद नहीं किया जाता, वो खुला रखा जाता है और उसमें 40% कम से कम 40% नमी बनाकर रखी जाती है कि ये जो एंजाइमेटिक एक्टिविटी माइक्रोबियल एक्टिविटी है ये कंटिन्यू चलते रहे। आप जितने भी रॉ मटेरियल यूज करेंगे इसमें कम से कम 75-80% ये वर्मी कंपोस्ट के रूप में टर्न होता है, उसमें बदलता है, बाकी 15-20% ये एनर्जी के फॉर्म में लॉस हो जाता है। और कभी भी जो वर्मी कंपोस्टिंग, चाहे वो छानने का काम हो या बनाने का काम हो, ये हमेशा एक छत के नीचे की जानी चाहिए कि ये कीड़े को डायरेक्ट सनलाइट या बरसात से बचा सके। ये कुछ फोटोग्राफ्स हैं कि ये लार्ज स्केल लेवल पे जब अगर वर्मी कंपोस्ट की हार्वेस्टिंग की जाती है या छनाई की जाती है, इस पैनल से वर्मी कंपोस्ट डाला जाता है, इस हैंड से इसको रिवॉल्व किया जाता है और फाइनली ये छन के यहाँ कलेक्ट होता है और जो अनवांटेड या अनडिकम्पोजिबल रॉ मटेरियल है वो इस पैनल से बाहर निकल जाते हैं। ये स्मॉल स्केल लेवल पे छनाई की जा रही है। ये देखिए, ये हमारे कृषि विज्ञान केंद्र में ऐसा छन्नी बना करके जैसे रेत छानते हैं वैसा इसमें छाना जाता है। और इसमें एक टैंक सेफ रख लिया जाता है जिसमें जो कलेक्टर जो छन्नी में जितने वर्म्स जो बचे हैं, केचुए बचे हैं, उनको वहां पर शिफ्ट किया जाता है कि नेक्स्ट टाइम में हम उसको और दोबारा यूज कर सकें। देखिए बड़े बड़े जो कंकड़ हैं उनको अलग कर लिया जाता है और इसमें से केचुआ इसको अलग टैंक में शिफ्ट कर लिया जाता है। ये व्हील बैरो के माध्यम से लार्ज स्केल में हार्वेस्टिंग किया जाता है, इसमें सिंगल आदमी हार्वेस्ट कर सकता है। कुछ प्रिकॉशन उस पे प्रिकॉशनरी मेजर है जो वर्मी कंपोस्टिंग के दौरान लिए जाते हैं कि किसी भी बेड या हीप को आपको प्लास्टिक सीट से कवर नहीं करना है, इसलिए क्योंकि प्लास्टिक सीट से कवर करने पर जो जब डिकम्पोजिशन होता है, हीट जनरेट या गैस रिलीज होते हैं, वो उसी वर्मी कंपोस्ट टैंक में ट्रैप हो जाते हैं जो कि केचुए के लिए नुकसानदायक है, पहला। दूसरा कि ये जो एरेशन की प्रॉब्लम है, जो प्लास्टिक सीट से एयर पास होकर के नीचे टैंक की ओर नहीं जा पाता, इससे एरेशन की प्रॉब्लम होती है। कभी भी जो वर्मी कंपोस्ट का टैंक है या हीप है उसको ओवरलोड नहीं करना चाहिए, क्योंकि ओवरलोड करने से फिर जो टेम्परेचर है वो इंक्रीज हो जाएगा, एरेशन की प्रॉब्लम हो जाएगी। इसको बहुत ज्यादा सूखे कंडीशन पे या बहुत ज्यादा गीले कंडीशन पे भी नहीं रखना है, सूखे कंडीशन पे मॉइस्चर की कमी हो जाएगी और बहुत ज्यादा मॉइस्चर होने पर एरेशन की कमी हो जाएगी। इसमें जो रॉ मटेरियल यूज करेंगे वो बहुत ज्यादा एसिडिक भी नहीं होना चाहिए या अम्लीय भी नहीं होना चाहिए और बहुत ज्यादा क्षारी भी नहीं होना, दोनों कंडीशन पे ये केचुए के लिए नुकसानदायक होते हैं। और प्रत्येक टैंक में या प्रत्येक हिप में एक ड्रेनेज चैनल होना चाहिए कि अक्सर अगर ज्यादा पानी हो गया तो वो एक चैनल के माध्यम से बाहर आ जाए, वहां पर जमे नहीं।
और वर्मी कंपोस्टिंग हमेशा एक शेड चाहिए 15 से 20, कम से कम 15 से 20 दिन पुराने गोबर के गोबर को ही यूज करना चाहिए, क्योंकि जो ताजा गोबर होता है वो बहुत ज्यादा एनर्जी रिलीज करता है या मीथेन रिलीज करता है। अगर बायोगैस प्लांट देखें तो मीथेन गोबर से जो रिलीज होता है और माचिस मारे तो आग पकड़ लेता है। इसमें आप खासकर ऑर्गेनिक जो बायोडिग्रेडेबल है ऑर्गेनिक या कार्बनिक पदार्थ का उपयोग करें। इसका जो रूफ है मतलब फ्लोर है जो नीचे का सतह है वो कॉम्पैक्ट होना चाहिए कि केचुए जमीन में ना जा सके। और अगर इसको इसको ढकने के लिए आप प्लास्टिक या वायर मेश का यूज कर सकते हैं। इसमें हो सके तो जो कार्बनिक पदार्थ है अपशिष्ट पदार्थ वो प्लास्टिक केमिकल से फ्री होने चाहिए या मेटल से फ्री होने चाहिए। जो एरेशन है 50% होने चाहिए, टेम्परेचर 18 से 25 डिग्री होना चाहिए। शायद फिर से नेटवर्क इशू हो गया है डियर पार्टिसिपेंट्स, सर कोशिश कर रहे हैं फिर से जुड़ने के लिए, तो बचा हुआ भी वो आप लोगों को बताएंगे और आपकी समस्याओं का समाधान भी करेंगे। आप लोग पेशेंस रखें प्लीज़। हेलो, हाँ सर आवाज आ रही है आपकी, और अगर आप की और स्लाइड्स बची हो तो हम यहाँ से शेयर करते हैं, अदरवाइज आप ओरली अब उसको कंक्लूड कीजिए। बस मैडम ये लास्ट स्लाइड है जो वर्मी कंपोस्ट है, इसको इसकी क्वालिटी बनाने के लिए हम इस पे एस्परजिला एजोटोबैक्टर राइजोबियम वेम फ्रेंकिया ट्राइकोडर्मा सुडोमोनास इससे इसकी क्वालिटी को हम इम्प्रूव कर सकते हैं। और इसका एक इकोनॉमिक्स है, अगर हम लार्ज मीडियम स्मॉल स्केल में इसका प्रोडक्शन करते हैं तो 1:1.73 इसका बेनिफिट कास्ट रेशियो ऑप्टेन मिलता है, मीडियम स्केल में 1:1.85 और लार्ज स्केल में 1:2 के रेशियो में बेनिफिट कास्ट रेशियो हमको अर्न होता है। कुछ फोटोग्राफ्स थे मैडम गोठान के जो वुमेन्स पार्टिसिपेशन को शो करते हैं। जी जी सर आप देख लीजिए, अगर आपके यहाँ से इश्यू हो तो हम यहाँ से आप उसको रन करें। मैडम सर के इधर से अगेन नेटवर्क इशू है तो हम इधर से शेयर कर देते हैं। हाँ आप इधर से कर दो शेयर। जी जी
आपकी आवाज हाँ मैडम, अब आ रही है मैडम सर आपकी शिबा। हाँ सर, ये क्वेश्चन दिख रहा है कि मैं बोलूं आपको? हाँ मैडम, आप ओरली बोल दीजिए जी। हाँ सर, ये क्वेश्चन है वर्मी कंपोस्ट में जो अर्थवर्म्स हैं उनके नेचुरल प्रिडेटर्स को कैसे मैनेज करें। हालांकि देखिए सर ये जवाब दे चुके हैं, प्लीज़ जो प्रेजेंटेशन में सर बोल चुके हैं तो आप उन्हीं प्रश्नों को मत पूछिए, है ना। आप वाकई में जो आपका छूट गया है और पूछना चाहते हैं आप वो पूछिए। कोमल सिंह जी आप जवाब दे दीजिए इनका। आपकी आवाज़ सर नहीं आ रही है। वॉइस आ रही है मैडम? हाँ जी, हाँ जी, अब आ रही है जी सर। जो नेचुरल एनिमीज है मैडम, सबसे इसके खास नेचुरल एनिमी है टर्माइट्स, एंट्स, बर्ड्स, फ्रॉग्स, स्नेक्स और जो पोल्ट्री वगैरह हैं, ये इनसे इनका बचाव मैडम ऐसे किया जा सकता है कि इसमें हमेशा 60% की नमी हमेशा बना के रखनी चाहिए वर्मी कंपोस्ट के पूरे पीरियड में, क्योंकि टर्माइट्स भी वहाँ अटैक करते हैं जहाँ पर सूखा होता है, एंट्स भी वहाँ अटैक करते हैं जहाँ पर सूखा होता है, उनको जाने के लिए रास्ता मिल जाता है। तो अगर हम उसको हमेशा गीला रखें तो टर्माइट्स और एंट्स पे जो अटैक है उसकी प्रॉब्लम शॉर्ट आउट हो जाएगी, वो नहीं करेंगे। बर्ड्स के लिए आप बर्ड्स के लिए मैंने तरीका बताया है कि ऊपर जो ऊपर सबसे टॉप लेयर पे बोरे जो जूट के या रेशे के जो बोरे होते हैं गनी बैग्स, उसको बिछा करके रखें तो डायरेक्टली उस पर वो अटैक नहीं कर पाएंगे बर्ड्स, फ्रॉग्स, स्नेक्स। इसके अलावा कुछ ह्यूमन डमी जिसको हम काक भगोड़ा कहते हैं वो बना कर रख लें। इसके अलावा कुछ आईने के मिरर के टूटे हुए टुकड़े जिसको उसमें किनारे उसके वॉल पर रख दें, जिसको देख करके चिड़िया डर के भाग जाते हैं। तो ये इस प्रकार से उसके नेचुरल एनिमीज को मैनेज कर सकते हैं। नेक्स्ट ये दोनों हालांकि एक्सोटिक वैरायटी है लेकिन हमारे इंडिया में हर मार्केट में अवेलेबल है, इजीली मिल जाते हैं एट द रेट ऑफ 262 रुपीज पर केजी। एसिनिया फोइटिडा एंड यूड्रिलियस इंजीनिया, ये इजीली अवेलेबल है इंडिया मार्केट में। ये दो स्पीशीज है, स्पीशीज मार्केट। हाँ तो सर, ये दोनों स्पीशीज मार्केट से, मतलब क्या कृषि विज्ञान केंद्र पे जाकर के वहां से लेनी पड़ेगी? हाँ मैडम, कृषि विज्ञान केंद्र या कृषि विश्वविद्यालय या बहुत सारे एनजीओ जो ऑर्गेनिक फार्मिंग में काम करते हैं वहां से आपको ये इजीली अवेलेबल हो जाएंगे, दोनों स्पीशीज हो जाएंगे। कई बार एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट से भी मिल जाएंगे। जी जी जी
ओके नेक्स्ट टॉप लेयर कैसे प्रिपेयर करें एक बार फिर से बताएं, जो सबसे टॉप लेयर से बताइए अशोक वर्मा जी। जी जी मैं पढ़ लिया मैडम मैंने, अशोक वर्मा जी जो सबसे टॉप लेयर है वो 20 से 25 दिन सजा हुआ या वेल रोटेन जो गोबर है उससे उसको ऊपर बिछाना चाहिए, क्योंकि केचुए जब आप सबसे ऊपर स्तर पे जब छोड़ेंगे तो उनको फीड मटेरियल, उनको फीडिंग मटेरियल वहीं से मिलेगा, मतलब उनका खाद्य पदार्थ वहीं से मिलेगा। जब वो 20 से 25 दिन सड़े होंगे तो उसको वो नरम भी हो जाते हैं, उसमें से किसी प्रकार की गैस या कोई हीट रिलीज नहीं होती, कोई किसी प्रकार की बदबू नहीं होती, तो वो आराम से उस फीडिंग मटेरियल को खा करके अपना पहले तो वो अपने शरीर के लिए यूज करते हैं, उसके बाद उसमें अपना रिप्रोडक्शन या प्रजनन कार्य करते हैं और पॉपुलेशन उनका इंक्रीज होता है। तो सबसे टॉप लेयर में 15 से 20 दिन, कम से कम 15 से 20 दिन सड़ी हुई गोबर जो होती है उसको उपयोग करना चाहिए, जिसमें से किसी प्रकार की हीट या उष्मा या गर्मी ना निकले और किसी प्रकार की बदबू ना आए या कोई किसी प्रकार का कोई स्मेल ना हो। नेक्स्ट प्लीज। सर मैं बीच में इंटरप्ट कर रही हूँ कि जैसे आपने जो बर्ड्स है इनके लिए तो आपने बताया कि वो जो कांच के टुकड़े हैं वो रख दे, उनके रिफ्लेक्शन से वो नहीं आएंगे, लेकिन अगर उस एरिया में चूहे हैं, सांप है या फ्रॉग्स वगैरह हैं तो उनसे कैसे रक्षा करेंगे उनकी से? मैडम जो सबसे टॉप लेयर है उसपे गनी बैग्स बोरे बिछा दिए जाते हैं, ये उसको पार नहीं कर पाते, थोड़ा सा कॉम्पैक्ट उनको साइड से सील कर दिया जाता है बोरे बिछाने के बाद, तो इससे वो नीचे उसके नीचे नहीं जा पाते मैडम। अब मैडम कुछ रेप्टाइल्स ऐसे हैं कि उनको रोकना इम्पॉसिबल भी होता है कई बार, लेकिन उसको अगर जूट के बोरे बिछा दें, खराब वाले जो बोरे हैं उनको बिछा करके किनारे से उनको थोड़ा सा पैक कर दिया जाए तो उससे वो नीचे की ओर नहीं जाते, मतलब पिट को पैक कर देंगे। हाँ मैडम, लेकिन जूट के बोरे होना चाहिए, प्लास्टिक के नहीं, जूट के बोरे में इजीली जो एरेशन है वो डिस्टर्ब नहीं। उसको भी आपने कहा था कि पानी को भी उसी के ही ऊपर से डालना है ताकि वो धीरे धीरे नीचे पहुंचे, डायरेक्ट धीरे धीरे मैडम डालने की बजाय उनको जी नीचे लेटरली डिस्ट्रीब्यूट करते हैं मैडम, वो जो पानी का प्रेशर है पाइप से देने में बहुत ज्यादा होता है तो उससे कई बार छेद हो जाते हैं उसमें, वो लेटरली डिस्ट्रीब्यूट होता है इक्वल। ओके तो ये जो जूट के बोरे हैं सर तो ये सिर्फ किनारों पे ही रखना है कि नहीं, पूरे ओवरऑल पिट पे, ओवरऑल पिट पे मैडम, जहाँ पर रॉ मटेरियल बेडिंग मटेरियल डाला है वो पूरे ओवरऑल पिट पे बिछाया। सर अगर वो जो जूट के पतले वाले आते हैं जी उसको कहते हैं सर जी जी जी, तो अगर उसको पूरे पिट पर ही ऐसे पैक करके बांध दे तो फिर उसमें तो मेरे ख्याल से कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, अगर उसको बांध दे। हाँ मैडम वैसे किनारे जो है पिट के बांध कर सकते हैं, बांध सकते हैं मैडम, कोई दिक्कत नहीं। जी थैंक यू सर। अच्छा मैडम ये पायल कुशवाहा जी पूछ रहे हैं व्हाट इज द वैल्यू ऑफ पीएच परफेक्ट ये फॉर वर्मी कंपोस्टिंग, पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन को अच्छे से नहीं सुनती है ना उनके ये क्वेश्चन। ठीक है मैडम, हाँ मैं पहले पायल मैडम का क्लियर कर देता हूँ, जो वर्मी कंपोस्टिंग के दौरान पीएच 6-7 होना चाहिए, मींस न्यूट्रल होना चाहिए, अगर एसिडिक कंडीशन फॉर्म होगा तो भी वो केचुए के लिए नुकसानदायक है और जो रेट ऑफ डिकम्पोजिशन है माइक्रोबियल डिकम्पोजिशन ऑफ बायोडिग्रेडेबल वेस्ट मटेरियल वो भी स्लो डाउन हो जाते हैं, और अगर 7 से ऊपर चले जाए अल्कलाइन या सलाइन हो जाए तो उसमें साल्ट की मात्रा या सोडियम सॉल्ट की मात्रा बढ़ जाती है, सोडियम मैग्नीशियम सॉल्ट की मात्रा यह बढ़ जाती है, क्षारी हो जाता है, तो ये भी केचुए के लिए नुकसानदायक है और दोनों माइक्रोबियल और एंजाइमेटिक एक्टिविटी दोनों स्लो डाउन हो जाते हैं। नेक्स्ट है नगवाड जी ने पूछा है द येलो लिक्विड कम्स आउट फ्रॉम वर्म्स एक्सपोज सडनली प्योर वाटर इज देयर इज एनी यूज फॉर इट। बिल्कुल आप कर सकते हैं, जो येलो लिक्विड जो उसमें से लीचेट्स जो निकलते हैं एक्चुअल में उनको जो आप कह सकते हैं कि वो केचुए का पसीना है और वही पसीना जो वर्मी कंपोस्ट आप देखेंगे
छोटे छोटे गोल गोल चाय पत्ती के दाने के रूप में होते हैं, एलिप्टिकल शेप में, और वही उसको जो येलो लिक्विड जो केचुए से निकलते हैं वही उसको स्ट्रक्चरल स्टेबिलिटी, मतलब उसका जो संरचना है उसको स्टेबल फॉर्म देते हैं, और उसका गोल होना ही अपने आप में पानी को धारण करने की, अवशोषित करने की क्षमता को बढ़ाता है वर्मी कंपोस्ट। और इसके अलावा जो मृदा का क्षरण है, मृदा का कटाव है, उसको भी बहुत काफी मात्रा में वो कम करता है। तो ये जो येलो लिक्विड जो निकलते हैं केचुए से वो बहुत स्टेबिलिटी के लिए, वर्मी कंपोस्ट का जो स्ट्रक्चर है उसको बनाने के लिए ये बहुत यूजफुल है। इसी के कारण ही उसके गोल गोल इलेप्टिकल शेप, अंडे के शेप में जो चाय पत्ती के दाने के रूप में गोल रहता है, इसी के कारण ही बनता है। नगवाड़ जी, और किसी और कुछ? अब मेरे ख्याल से आपको क्लियर हो गया होगा। विच प्रोसेस इज प्रॉफिटेबल फॉर वर्मी कंपोस्टिंग एंड मीथेन गैस प्लांट? देखिए दोनों अलग अलग है। मीथेन गैस प्लांट बायोगैस स्लरी तैयार करते हैं, मीथेन प्रोड्यूस करते हैं, उसमें बायोडाइजेस्टर लगा होता है और उसमें मीथेन गैस प्रोड्यूस करके एक एनर्जी हीट के हीट जनरेशन के लिए यूज किया जाता है गैस प्लांट में। लेकिन उसका जो स्लरी आफ्टर, जब उसमें से मीथेन गैस रिलीज हो जाता है उसके बाद जो स्लरी बचता है रॉ, उसके बाद जो उसमें नीचे स्लरी बचता है उसको आप फर्दर वर्मी कंपोस्ट के रूप में यूज कर सकते हैं, क्योंकि वो पहले से ही डाइजेस्ट हो चुका है। उसमें से जितना मीथेन गैस है या हीट एनर्जी है वो ऑलरेडी रिलीज हो चुका है। तो ये बेटर बायोगैस स्लरी जो है वो एक बेटर रॉ मटेरियल के रूप में आप वर्मी कंपोस्टिंग में यूज कर सकते हैं। ये साइमल्टेनियसली आप कर सकते हैं साथ साथ, और प्रॉफिट तो दोनों में है। अगर आप बायोगैस प्लांट यूज करते हैं तो आप उसमें आपको वो हीट एनर्जी के रूप में उसको आप कन्वर्ट करते हैं आग जलाने के लिए, और जो उसमें से रॉ मटेरियल या स्लरी है, जो स्लरी बच गया वो एक उसमें बायोगैस प्लांट में एक एग्जॉस्ट वाल्व होता है जहां से वो स्लरी बाहर निकलते जाता है। आप नए स्लरी डालते जाएंगे, फ्रेश स्लरी, और जो पुराना स्लरी है वो एग्जॉस्ट पाइप से बाहर निकलते जाता है। आप उसको वर्मी कंपोस्ट के रूप में यूज कर सकते हैं। ये आपका जो टाइम लग रहा है 2 से 2.5 महीना या 3 महीना, उस पीरियड को और मिनिमाइज करेगा और कम करेगा, क्योंकि ये ऑलरेडी सड़ा हुआ है, इसमें से एनर्जी लॉस हो गया है और ये एकदम सिंपलेस्ट फॉर्म में आ गया। केचुए का खाने के लिए भी बहुत आसानी है। हाउ टू कीप, संग्राम केसरी पंडा जी, हाउ टू कीप सेफ कंपोस्ट बेड फ्रॉम हेवी रेन? इसके लिए आपको छत, एक परमानेंट छत स्ट्रक्चर, छत का जो रूफ है वो स्ट्रक्चर डेवलप करना पड़ेगा, क्योंकि ये वर्मी कंपोस्टिंग हेवी रेन में भी आप ओपन ओपन पीट पे या ओपन या विंडो मेथड से नहीं कर सकते, क्योंकि और गर्मी में भी नहीं कर सकते। गर्मियों के समय टेम्परेचर बहुत हाई होता है, मोर देन 40 डिग्री सेल्सियस चला जाता है, लेकिन केचुए इस पे 40 डिग्री में सर्वाइव नहीं कर सकते। वो मैक्सिमम 27 to 28 डिग्री पर ही सर्वाइव करते हैं, और हैवी रेनफॉल के कारण भी उसमें एरेशन की कमी हो जाएगी और वो आपके पूरे स्ट्रक्चर को डिस्ट्रॉय कर देगा। निकिता शर्मा जी, सर अगर हम मीडियम या लार्ज स्केल में, बहुत अच्छा क्वेश्चन इन्होंने पूछा है निकिता जी ने, कि अगर हम मीडियम या लार्ज स्केल पर इसका प्रोडक्शन करना चाहे तो क्या हमको गवर्नमेंट इसका एड देगी या कोई और एजेंसी है जो हमको फाइनेंशियल एड दे सके, जिसकी वजह से हम इसको लार्ज स्केल पर प्रारंभ कर सके? ये मैडम एक सेल्फ एम्प्लॉयमेंट के लिए के हिसाब से बहुत अच्छा क्वेश्चन किया है निकिता शर्मा जी ने। एक्चुअली मैडम अगर आप लार्ज स्केल में प्रोडक्शन करना चाहती हैं तो ये सिंगल अकेले से पॉसिबल नहीं होता। आप एक सेल्फ हेल्प ग्रुप, कम से कम 10 महिलाओं का एक ग्रुप बना लीजिए और ये सेल्फ हेल्प ग्रुप को आप रजिस्टर्ड करवा लीजिए। इसमें कुछ सब्सिडी भी है, अगर आप जैविक खेती मिशन या परंपरागत कृषि विकास योजना एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट से रन होता है, आत्मा एक योजना है एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट से रन होता है स्टेट लेवल पे भी और सेंट्रल लेवल पे भी, अगर आप वर्मी कंपोस्टिंग कर रहेंगे तो इस पे आपको कुछ सब्सिडी भी मिल जाएगी, मिनिमम 50%, और ट्राइबल एरिया है तो वहाँ 70 to 75% तक सब्सिडी भी मिल जाता है। इसके अलावा कुछ कंस्ट्रक्शन मनरेगा के कन्वर्जन से स्ट्रक्चर डेवलपमेंट भी किया जाता है, और इसके अलावा जो लाइवलीहुड स्कीम है, जो
डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन से जो रन किया जाता है उसमें भी इसके स्ट्रक्चर मैन्युफैक्चर के लिए, स्ट्रक्चर एस्टेब्लिशमेंट के लिए कुछ सब्सिडियां मिनिमम 50% तो है और मैक्सिमम उस डिस्ट्रिक्ट पे डिपेंड करता है कि वहां पर कितना रेट है। जैसे हमारे यहाँ ट्राइबल पीपल के लिए 70-75% सब्सिडी है स्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए, मगर ओबीसी और जनरल के लिए 50% है। सेल्फ हेल्प ग्रुप जो महिलाओं का है, उनके लिए भी 70% उनके लिए भी सब्सिडी है, मगर वो रजिस्टर्ड होना चाहिए। और इनके लिए मनरेगा से कन्वर्जेंस के थ्रू भी काफी कुछ काम किया जाता है। डॉक्टर शर्मा साहब क्वेश्चन है, प्लीज सजेस्ट मिनिमम साइज ऑफ पिट फॉर होम और गार्डन। ओके, ये सर आपके यहाँ जो होम गार्डन के लिए पूछ रहे हैं शर्मा सर, आपके यहाँ जगह की अवेलेबिलिटी कितनी है? अगर आपके पास जगह अगर ज्यादा है तो 6-3-2 फीट के आकार का आप स्ट्रक्चर बना सकते हैं। अगर आपके पास जगह की कमी है तो आप एक वुडन बॉक्स ले लीजिए, वुडन बॉक्स उसमें जो उसकी जो लंबाई है वो आप अपने हिसाब से तय कर लीजिएगा, लेकिन जो चौड़ाई है वो 3 फीट से ज्यादा नहीं और ऊंचाई है वो 2 फीट से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। और खासकर ऊंचाई का ध्यान रखिएगा कि वो 2 फीट से ज्यादा अगर ऊंचा हो तो उसमें कॉम्पैक्शन आ जाता है, एरेशन की प्रॉब्लम आती है, और 3 फीट में आपको उसमें चारों तरफ या दोनों तरफ से काम करने में इजी या सहूलियत होगा। और स्ट्रक्चर की जो लंबाई है वो अपने जगह के हिसाब से, आप अपनी सुविधा के हिसाब से, जगह के हिसाब से उसकी लंबाई आप बढ़ा सकते हैं। अगर परमानेंट स्ट्रक्चर बना रहे हैं तो कम से कम 6 फीट रखिए इसका स्ट्रक्चर लंबाई। सर इसी के कंटिन्यूएशन में मैं आपसे पूछना चाहूंगी कि जैसे हम ये होम गार्डन में वर्मी कल्चर की बात कर रहे हैं या वर्मी कंपोस्टिंग की, तो तब भी क्या ये 5-6 लेयर्स जो आपने सजेस्ट किए बेडिंग की तो वो रखना जरूरी है तब भी? ना ना मैडम, ऐसे ये एक हमने एक प्रोसेस बनाया था एक्चुअल में, ये लार्ज स्केल के लिए होगा, ये लार्ज स्केल और मीडियम स्केल के लिए। लेकिन मैडम ग्रामीण स्तर पे देखेंगे और घरेलू स्तर पे देखेंगे तो इस जो लेयर्स है इनका इतना मेंटेनेंस नहीं किया जाता है ना, क्योंकि मैडम देखिए कचड़ा को कचड़ा को कलेक्ट करना है। अगर मैं घर में इसको शुरू करना चाहूँ मेरे किचन गार्डन के लिए तो फिर मुझे कौन सी लेयर्स का विशेष ध्यान रखना है सर? मैडम सबसे पहले ग्राउंड लेयर का, वहां पर जो ईंट के छोटे छोटे टुकड़े हैं और उसके सबसे पहले जो ग्राउंड लेवर है उसमें ईंट के छोटे छोटे टुकड़े होने चाहिए और रेत होने चाहिए कि पानी वहां रुक ना पाए, स्टेग्नेशन नहीं होना चाहिए मैडम वाटर का, क्योंकि अगर स्टेग्नेट हो गया तो एनएरोबिक डिकम्पोजिशन चालू होता है, एनएरोबिक डिकम्पोजिशन का रेट भी स्लो होता है, प्लस इसमें अमोनिया रिलीज होता है, अमोनिया रिलीज होने से एसिडिटी बढ़ती है और बहुत ज्यादा मतलब दुर्गंध आती है जिससे कि केचुए मर जाते हैं। जी जी जी। और सबसे जो टॉप लेवल है मैडम, टॉप लेवल में आप जो प्री डाइजेस्टेड है, मतलब एक सड़ा हुआ जो भोज्य पदार्थ है केचुए के लिए, तो सड़ा हुआ जिसमें से कोई दुर्गंध नहीं आ रहा है। रोज की जो सब्जियां, रोज की जो सब्जियां और किचन का वेस्ट है सर, वो भी सीधे क्या उसमें डाल सकते हैं? हाँ मैडम, आप सीधे डाल सकते हैं। ओनली मैडम केवल और केवल जो फ्रेश काउडंग है ना, ताजा गोबर, उसको आप इंक्लूड नहीं कर सकते। अगर इंक्लूड कर दिए हैं, तो उसको 15-20 दिन तक आपको उसको सिंचाई करना है पानी से, ताकि उसमें से कोई हीट जनरेट ना हो, उसके बाद ही आप उसमें केचुए को इनोकुलेट करेंगे, एक केचुए को इंट्रोड्यूस करेंगे। जी, तो सर ये जो घर में बनाएंगे तो उसमें भी 15 दिन तक वो प्रोसेस करना है उसको डिकम्पोज होने की, ताकि टेम्परेचर उसका। जी मैडम, अचानक से मैडम जब डिकम्पोजिशन चालू होता है, जो जैसे डिकम्पोजिशन माइक्रोबियल डिकम्पोजिशन चालू होता है, तो उसमें बहुत सारी एंजाइमेटिक एक्टिविटी होती है, केमिकल रिएक्शन होते हैं, और जो वेस्ट मटेरियल है वो कॉम्प्लेक्स फॉर्म है, वो जब अपने सिंपलेस्ट फॉर्म में डिसोसिएट होते हैं, इंटीग्रेट होते हैं, तो एनर्जी रिलीज करते हैं, कई प्रकार के केमिकल रिलीज करते हैं, तो जब आप ऊपर से पानी डालेंगे तो वो नीचे की ओर आ जाएंगे, आइदर वो डाइल्यूट हो जाएंगे और जो हीट है वो वाष्पीकृत हो जाएगा मैडम, बाहर निकल जाएगा उस सिस्टम से।
आप क्योंकि केचुए मैडम आप देखे होंगे बहुत नाजुक होते हैं, वो जी, थोड़ा भी लाइट और हीट में बहुत सेंसिटिव। सर मैं आपको बताना चाहूंगी मेरा जो पीएचडी वर्क था वो वॉर्म्स पर ही था, वो क्या और वॉर्म्स पर इंसेक्टिसाइड्स का इफेक्ट मेरा टॉपिक रहा। सर एक और इसी से रिलेटेड क्वेश्चन है कि जैसा कि आपने ये कहा कि जो एंट्स और ये माइट्स होते हैं इनसे बचाने के लिए हम चारों तरफ पानी को इस तरह से अरेंजमेंट करें कि पानी रहे ताकि वो उसके अंदर इंटर ना हो, तो पर ये तो इतने छोटे होते हैं चींटियां और माइट्स वगैरह, वो नीचे से सर नीचे से भी जा सकते हैं उसमें, तो फिर वहां कैसे इसको सर रोकेंगे क्योंकि जो मैडम रॉ मटेरियल होता है, मैंने बताया कि ओवरऑल वर्मी कंपोस्टिंग पीरियड में, ओवरऑल वर्मी कंपोस्टिंग के दौरान उस पे नमी होना चाहिए 50-60%, क्योंकि मैडम दीमक हो और चाहे चीटी हो दोनों जहां पर गीला होता है वहां पर कभी अटैक नहीं करते। आप देखिएगा अपने नॉर्मल लाइफ में भी दीमक वहां अटैक करते हैं जहां पर सूखा होता है, जहां सूखा होता है पानी की कमी होती है वहां पर अपना ज्यादा अटैक करते हैं, है ना। और अगर ये गीला हो तो वो उस पर ट्रेवल नहीं करते, उस पर चल नहीं पाएंगे, उसको अक्रॉस नहीं करते। तो जो रॉ मटेरियल है उसको हमेशा आप 50-60% उस पर मॉइस्चर मेंटेन कीजिए। इसके अलावा मैडम जो परमानेंट टैंक होते हैं उस पर हम जो पुरानी ग्रीस होती है जो गाड़ी में लगते हैं या ऑयल होते हैं उसको हम पेंट कर देते हैं बीच में, तो ग्रीस या ऑयल को वो क्रॉस नहीं कर पाते, उस पर वो फंस जाते हैं। आपको नीचे चलने में दिक्कत नहीं होगा, इस कारण हम वॉल पे करते हैं कि उसको वो क्रॉस करके उस पार नहीं जा पाते। नीचे बाहर इतना ना निकाले, सिर्फ उसकी बाउंड्री पर अगर कर दे, क्योंकि खास बाउंड्री पे कर सकते हैं। ओके, कर सकते हैं, बिल्कुल पॉसिबल है मैडम, कर सकते हैं। सर मेरी तरफ से एक लास्ट क्वेश्चन था। जी ये जो कोकून्स होते हैं सर, जी ये हैचिंग होकर इन्हीं से ही वर्म्स निकलेंगे? हाँ मैडम, इन्हीं से कोकून्स में मैडम, कोकून्स का कुछ संरक्षण कर सकते हैं सर? कोकून्स को किस तरह से अलग निकाल के और उनके लिए कुछ हैचरी वगैरह की व्यवस्था कर सकते हैं सर? मैडम बहुत टिपिकल काम है ये, हमारे इंडिया में तो ऐसा कोई करता नहीं है मैडम, ये फॉरेन में करते हैं। एक्चुअली मैं आपको बताऊं कि मैं तो आज तक मुझे कोकून कैसा होता है मुझे दिखा ही नहीं सर कभी। हाँ, तो मैडम उनके कोकून्स मैडम बिल्कुल नींबू के शेप के होते हैं लेकिन बहुत छोटे होते हैं मैडम, नेकेड आई से भी बहुत मुश्किल से दिखते हैं। और उस एक कोकून्स में से मैडम कम से कम 3-4 नियोटेट्स, मतलब उनके चूजे उनको नियोटेट्स कहते हैं, 1-4 तक न्यूट्रिएंट्स निकलते हैं मैडम एक कोकून से। और एक केचुआ मैडम एक बार में कम से कम 30 फर्टिलाइज एग लेइंग करता है। जी एक केचुआ, जी वो एक केचुआ कपलेशन के बाद वो विद इन 7 आवर में कम से कम 1-30 मतलब कम से कम 30 फर्टिलाइज ओवर रिलीज करता है, एग रिलीज करता है। और एक कोकून में से 3-4 नियोटेट्स निकलते हैं, इनकी पॉपुलेशन बहुत रैपिडली इंक्रीज होती है मैडम, बस फेवरेबल कंडीशन चाहिए। अब इनको मैडम कोकून्स को अलग करना ये थोड़ा सा माइक्रोस्कोपिक वर्क है, तो इसके लिए मैडम फैसिलिटी भी वैसे चाहिए होती है, हमारे पास अवेलेबल नहीं है। तो अभी तक तो नहीं कर पाऊंगी सर। मैं ये जानना चाहूंगी कि जो किचन गार्डन में हम वर्मी कल्चर करना चाहें तो कितनी लेंथ के हिसाब से कितने केजी वर्म्स उसमें डालें, ये भी बड़ा इम्पोर्टेंट है कि कितने केजी वर्म्स उसमें डाले जाएं सर? एक्चुअली मैडम पर मीटर स्क्वायर में 1 मीटर लंबा, 1 मीटर चौड़ा और 1 मीटर गहरा, इसमें मैडम 2000 अगर आप काउंटिंग में ले तो 2000 वर्म्स इसके लिए सही है मैडम। अगर इससे ज्यादा होता है ओवर क्राउडनेस होता है सर, पर स्क्वायर मीटर में तो ये 2000 ज्यादा नहीं जाएंगे सर? नहीं मैडम, नहीं ज्यादा नहीं होंगे, क्योंकि आपको 1 मीटर डेप्थ भी जाना है ना मैडम, वो नीचे भी तो है।
नीचे भी है, 2 फीट वो नीचे भी है, वो नीचे भी जर्नी करे जी, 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 और साथ में जी, जी, हाँ साथ में मैडम आपको पॉपुलेशन भी बढ़ाना है और जो वर्मी कंपोस्टिंग का टाइम है उसको भी डिक्रीज करना है। लेकिन 2000 से अगर ज्यादा होंगे, 2000 में ऐसा है मैडम कि 60% एडल्ट होंगे और 40% मतलब वो छोटे होंगे, बच्चे होंगे, उसकी रेशियो है मैडम। तो सर ये जो आप 2000 वर्म्स बोल रहे हैं, हाँ जी मैडम, तो मार्केट में तो ये शायद केजी के हिसाब से मिलते हैं, तो केजी में मिलते हैं, केजी में मिलते हैं, कितना लेना है? एक केजी में मैडम 2000 वर्म्स आ जाते हैं, एक केजी में मैडम 2000 वर्म्स आ जाते हैं, क्योंकि एक वर्म का एवरेज जो वेट होता है 0.5 ग्राम होता है, तो 2000 वर्म्स का मैडम 1 केजी के लगभग वो आ जाते हैं। एक प्रोफेसर का सर बड़ा अच्छा क्वेश्चन है कि कैन बी यूज्ड नेट ऑन टॉप लेयर ऑफ प्रिवेंशन फ्रॉम फ्रॉग एंड स्नेक्स। यस यस मैडम, एक स्लाइड मैंने दिखाया था कि जो टॉप लेयर है उस पे आयरन के या प्लास्टिक के मेश या नेट बना करके आप डाल सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं मैडम, एक साइड में आपने, आपने सर आपने जूट की बात कही थी, वो भी तो, कर सकते हैं, ऑप्शन है मैडम। नहीं नहीं सर, ये जो नेट है, ये नेट जो मॉस्किटोस नेट होती है उसका भी इतना बड़ा कपड़ा मिलता है, तो उसको भी क्या कवर कर सकते हैं? नायलॉन की बनी होती है सर, वो कॉटन कर सकते हैं मैडम, बिल्कुल बिल्कुल कर सकते हैं मैडम, क्योंकि उस पे छेद होते हैं तो एरेशन पे दिक्कत नहीं होता, वो कर सकते हैं मैडम। उनके पास इतना स्ट्रक्चर बनाना वो पॉसिबल नहीं होता, इस कारण और जूट के बोरे उनके इजीली अवेलेबल हो जाते हैं, तो हम जूट के बोरे से ढकवाते हैं। मैं दूसरे पार्टिसिपेंट से माफी चाहती हूँ, समय बहुत ज्यादा हो चुका है, तो बाकी के जो भी क्वेश्चन है हम आपको इनका अलग से जवाब दे देंगे, है ना? नंबर मेरा मोबाइल नंबर प्रोवाइड करवा दीजिएगा मैडम, तो उस पे वो फोन करके पूछ लेंगे। बस सर ये आखिरी क्वेश्चन का जवाब दे दीजिए कि जो मशरूम कल्टीवेशन किया जाता है तो उसका जो कंपोस्ट होता है, कैन बी यूज कंपोस्ट ऑफ मशरूम टू मेक वर्मी कंपोस्ट? यस, जो मैडम मशरूम प्रोडक्शन के बाद जो उसका वेस्ट मटेरियल जो बचता है जी, तो मशरूम प्रोडक्शन के लिए हम उस पे पानी डालते हैं, वो धान का पैरा होता है या गेहूं का पैरा होता है, पानी डालते डालते वो पहले ही 30-35% पहले ही डिकम्पोज हो जाता है, बहुत नरम हो जाता है, तो ये बेस्ट एक मटेरियल है, रॉ मटेरियल के रूप में आप उसको यूज कर सकते हैं। उसमें फंगस, क्योंकि मशरूम तो एक फंगस है, मशरूम तो एक फंगस है, उस पे फंगस के माइसिलियम पूरे जाल के कवक जाल फैले होते हैं, तो वो उसको डिकम्पोज करने में और हेल्प करते हैं, और वो पानी में रह रहे उसको भिगाते भिगाते बहुत नरम हो जाते हैं, जिसको इजीली वर्मी कंपोस्ट खा करके पचा करके गर्म के माइक्रोबियल एक्शन होती है जो वर्म्स के साथ मिलकर उसको फास्ट कर देती है। हाँ, ये बहुत अच्छा एक ऑप्शन है। ओके मैडम जी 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 नैन्सी मैडम, आज मैडम हमारे यहाँ बहुत ज्यादा बारिश हो रही है, इस कारण बहुत ज्यादा आज नेटवर्क प्रॉब्लम हो रहा है, मैं संजय सर के यहाँ जिला पंचायत में ही बैठा था, सर बहुत बैठा अच्छा हुआ था मैडम, तो प्रेजेंटेशन रहा सर, इतना सब कुछ होने के बाद भी आपने हमारे पार्टिसिपेंट्स को बहुत अच्छी जानकारियां दी हैं सर। ओके ओके, थैंक यू मैडम, थैंक यू वेरी मच सर, एंड थैंक यू वेरी मच लखानी मैडम फॉर कंडक्टिंग द क्वेश्चन आंसर सेशन। And now in the next segment, I would like to again invite convener of this workshop, Dr. Leena Lakhani Madam, for concluding remarks. Ma'am, mic unmute kijiye ma'am, please. धन्यवाद नैन्सी मैडम, मैं संस्था की तरफ से दिल से सर संजय सर को और आपको धन्यवाद देती हूँ
कि आप दोनों ने अमूल्य समय निकाल करके और हमारे जो पार्टिसिपेंट्स थे उनका ज्ञान वर्धन किया है। आपकी जितनी भी स्लाइड्स थी ये बड़ी ज्ञानवर्धक थी और नॉलेज ग्लोइंग थी और मेरे हिसाब से सभी पार्टिसिपेंट्स ने इसका लाभ लिया है। आप दोनों को बहुत धन्यवाद। थैंक्स फॉर शेयरिंग नॉलेजियस व्यूज एंड स्पेयर योर प्रेशियस टाइम विथ अस। थैंक यू। आपने जो अपने लेक्चर के माध्यम से हमें जानकारियाँ दी हैं कि किस तरह से जो हमारी इंडिया में टोटल 1155 टन वेस्ट है, इस वेस्ट मटेरियल को हम वर्मी कंपोस्टिंग के रूप में यूज़ करके जो वेस्ट से होने वाला पोल्यूशन का प्रॉब्लम है उस प्रॉब्लम को हम सॉल्व कर सकते हैं। तो आपने वर्मी कंपोस्ट में क्या क्या मटेरियल काम में आता है इसके बारे में हमको बताया। वर्मी कंपोस्टिंग से क्या फ़ायदे हैं, एक तो वेस्ट से वेस्ट मटेरियल का ही सेल्फ एम्प्लॉयमेंट मिलता है, साथ ही ये इनकम जनरेशन का सोर्स होता है। आपने वर्मी टेक्नोलॉजी या वर्मी कंपोस्ट को ब्लैक गोल्ड भी कहा है, जिसमें सोडियम, पोटेशियम, फास्फोरस, कैल्शियम, मैग्नीशियम, जिंक, आयरन, ये सभी मिनरल्स होते हैं। ये इको फ्रेंडली मेथड होती है, नॉन टॉक्सिक होती है और टोटली बायोलॉजिकल रिसाइकलिंग प्रोसेस होती है। ये माइक्रोबियल डाइवर्सिटी बढ़ाती है, एंजाइमेटिक की जाती है और इसमें बहुत अधिक न्यूट्रिएंट्स पाए जाते हैं। शुरू करने के लिए हमारे पास क्या क्या व्यवस्था होनी चाहिए उसके बारे में आपने बताया। आपने ये बताया कि आपके पास कितना रॉ मटेरियल है और उस रॉ मटेरियल को यूज़ करने के लिए आपके पास जो वर्मी कल्चर करने का पिट है या जो भी स्ट्रक्चर है वो कितना बड़ा है, साथ ही आप कितना प्रोडक्शन करना चाहते हैं। तो ये तीनों बातें बड़ी महत्वपूर्ण है इस कार्य को प्रारंभ करने के लिए। किस तरह की साइजेस होती हैं पिट फॉर्मेशन की वो भी आपने बताया। डोमेस्टिक लेवल पर इसको किस तरह से शुरू कर सकते हैं इसकी आपने जानकारी दी। वर्मी वाश के क्या क्या उपयोग होते हैं उसके बारे में बताया। यदि हम ओपन पिट के माध्यम से वर्मी कंपोस्टिंग करना चाहते हैं तो आपने सबसे जो सुटेबल टाइम है वो अक्टूबर से फरवरी का बताया है। आपने साइट सिलेक्शन पर बड़ा जोर दिया, कौन सी स्पीशीज़ हमको वर्मी कंपोस्टिंग के लिए, वर्मी कल्चर के लिए उपयोग में लेकर दी। टेम्परेचर की जानकारी दी, पीएच, एरिएशन और किस तरह का मॉइस्चर होना चाहिए, रॉ मटेरियल में किस तरह का टेम्परेचर रखना चाहिए। उसके बाद में आपने लेयरिंग के बारे में बताया कि किस तरह से सबसे नीचे की लेयर, 5 टोटल लेयर्स के बारे में आपने जानकारी दी। सबसे नीचे की लेयर, फिर नेक्स्ट और टॉप लेयर, इस तरह से करके हर लेयर पर क्या क्या सामान को इस्तेमाल करना, इसके बारे में बताया। आपने उन स्पीशीज़ के बारे में बताया जो नॉन बरोविंग होती हैं और जिनसे जो वर्मी कंपोस्ट बनता है वो अधिक मात्रा में बनता है। इसमें कौन से इक्विपमेंट्स का इस्तेमाल होता है, किन किन चीज़ों का होना चाहिए, इसके बारे में हमको जानकारी दी। इस तरह से आपने हमको महत्वपूर्ण जानकारियाँ देने के बाद आखिरी में शत्रुओं से किस तरह से उनकी रक्षा करनी है इसकी जानकारी दी। प्रिकॉशंस हमको लेना चाहिए वर्मी कल्चर शुरू करने से पहले इसकी जानकारियाँ दी। तो सर, मैं संस्था की तरफ से श्री संजय सर का और आपका दिल से धन्यवाद देती हूँ कि आप दोनों ने अपना महत्वपूर्ण समय हमें दिया है और बहुत ज्ञानवर्धक जानकारियाँ हमारे पार्टिसिपेंट्स तक हम तक पहुँचाइए। निश्चित ही हम सभी इनसे लाभान्वित हुए हैं और जैसा कि मैं फर्स्ट डे ही सभी पार्टिसिपेंट से बोल चुकी हूँ, प्राचार्य मैडम भी निवेदन कर चुकी थी कि यदि आप इसको सुनने के बाद इस पर क्रियान्वयन करेंगे, इसको कार्यान्वित करेंगे तो
तो ही इस कार्यशाला की सार्थकता सिद्ध होगी। तो आप लोग सुनने के साथ साथ इस पर पहल करना भी शुरू कर दीजिएगा। सर आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ओवर टू नैन्सी मैडम। सर आपका माइक अनम्यूट कीजिए। सर कोमल सर बहुत बहुत धन्यवाद मैडम कि आपने एक प्लेटफॉर्म ई वर्कशॉप के थ्रू हमको इंटरेक्ट होने का स्टूडेंट से फैकल्टी के साथ और जो एज एंटरप्रेन्योर डेवलप होना चाहते हैं उनके साथ इंटरेक्ट होने का मौका दिया, एक प्लेटफॉर्म प्रदान किया, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद मैडम। ओवर टू नैन्सी मैडम। थैंक यू वेरी मच लखानी मैडम फॉर वर्कशॉप्स कंक्लूडिंग रिमार्क्स। बिफोर वाइंडिंग अप दिस वर्कशॉप आई इन्वाइट मिस साक्षी सरदाना faculty microbiology department for proposing a vote of thanks. Good noon to all of you. Thank you so much ma'am. Main Sakshi Sardana government girls pg college Ujjain ki or se Dr. Sanjay sir CEO Jila Panchayat government of Chhattisgarh Kanker tatha Dr. Komal Singh Keram sir soil analyst krishi vigyan kendra Kanker छत्तीसगढ़ को अपना आभार व्यक्त करती हूं कि उन्होंने अपना बहुमूल्य समय देकर हमारी इस वर्कशॉप को दिया और वर्मिंग कंपोस्टिंग से संबंधित जानकारी हमारे पार्टिसिपेंट को दी तथा हमें यह जानकारी दी कि किस प्रकार से हम रॉ वेस्ट मटेरियल का उपयोग करके कार्बनिक खाद तैयार करके न केवल मिट्टी की उर्वरक क्षमता को बढ़ा सकते हैं अपितु साथ ही साथ अपना एक व्यवसाय भी प्रारंभ कर सकते हैं। इसके लिए आप दोनों का बहुत बहुत धन्यवाद सर। इसके पश्चात मैं हमारी महाविद्यालय की प्राचार्य डॉक्टर अनीता मनचंदिया मैम का आभार प्रदर्शन करना चाहूंगी जिनके मार्गदर्शन में हम हर प्रोग्राम सार्थक रूप से करने में सक्षम होते हैं। इसी के साथ मैं सहृदय आभार प्रदर्शन करना चाहूंगी वर्कशॉप की कन्वीनर हमारी डॉक्टर लीना लखानी मैम का जिन्होंने इस वर्कशॉप का आयोजन इतने सार्थक रूप से किया। इसके पश्चात मैं आभार प्रदर्शन करना चाहूंगी डॉक्टर शालिनी विजयवर्गीय मैम का जिन्होंने डॉक्टर संजय सर तथा डॉक्टर कोमल सर का परिचय प्रस्तुत किया। वर्कशॉप के सफल संचालन के लिए मैं आभार प्रदर्शन करना चाहती हूँ डॉक्टर नैन्सी मैम का। नेक्स्ट जो है साथ ही अंत में मैं आभार प्रदर्शित करती हूँ इस वर्कशॉप की टेक्निकल कमिटी मेंबर्स का जिन्होंने सफल संचालन के लिए योगदान दिया। थैंक यू। कुछ पार्टिसिपेंट्स ये कहना चाह रहे हैं कि हम ये जो सेशन अटेंड कर रहे हैं क्या हमको इनको बाद में सुनने को मिलेगा या कोई इस तरह का मैसेज डाल रहे हैं कि हमने पहले के सेशन अटेंड नहीं किए हैं। तो मैं आप सभी से निवेदन करना चाहती हूँ कि आप लोगों को जो YouTube की लिंक दी जा रही है रोज आप उसको सब्सक्राइब कीजिए। आप उसको सब्सक्राइब करेंगे तो आपको हर दिन का उसमें सुनने के लिए मिल जाएगा। तो जो YouTube की लिंक हम ग्रुप में डाल रहे हैं उस लिंक को आप सब्सक्राइब करें तो इस महाविद्यालय के सभी जो प्रोग्राम से वो भी सुन पाएंगे और अभी के जो दो तीन दिन के प्रोग्राम हुए हैं जिन सब्जेक्ट्स पे वर्कशॉप हुई है वो भी आप सुन सकते हैं। नाउ फीडबैक लिंक विल बी प्रोवाइडेड इन चैट बॉक्स। All participants are requested to fill it. By this, we are today. We will meet again tomorrow at 12 p.m. Thank you. रेशम जी कल की फीडबैक लिंक भी ग्रुप में पर डाल दी गई। फीडबैक लिंक रोज चैट बॉक्स पर डाली जाती है, कल की भी डाली गई थी।
आप फीडबैक लिंक को फिलअप करें और ये तभी दी जाती है जब आप वो टॉप थिंग्स को सुन चुके होते हैं, उसके बाद में इसे दिया जाता है।